हेलो एवरीवन। सो लेट मी ब्रीफ यू फर्स्ट अबाउट माई सेल्फ। सो आई एम सुलोचना मीना। आई हैव सिक्योर्ड ऑल इंडिया रैंक 415 एंड दिस वॉज माई फर्स्ट अटेम्प्ट एंड आई एम गेटिंग आईएएस दिस ईयर। सो लाइक आई वॉज थिंकिंग टू शेयर माई स्ट्रेटजी अलॉन्ग विद द स्टूडेंट्स। सो लेट मी स्टार्ट। लाइक वी विल हैव दिस सेशन इन अ प्रोग्राम्ड मैनर। That first we'll talk about the basic exam things like what is UPSC, the civil services exam is all about, these stages, and then about the book list, which will go paper wise from GS1, GS2, GS3, GS4 essay. And since my optional was sociology, so for that also I'll give a book list, and then some other tips to like how to strategize your preparation and how to make timetable or 1 year is enough or not. And then also again after that we'll have question answer sessions. So in the chat box you can ask your you can put up your questions, and if anything is left then I'll try to resolve your queries. Enough or not. And then okay, so let us start with the exam pattern first. So this civil services exams, it consists of three phases. First is preliminary exam, which has two papers, general studies and a CSET. So for generals and okay, then we have mains. So in mains you have total 9 papers. There are two compulsory language papers, so you can opt for where English is compulsory, and the second paper is of any other Indian language in which is scheduled. So you can opt for Hindi or any other regional language that is mentioned in the UPSC syllabus. Then after these two compulsory papers, we will have one essay paper. So this essay paper, it is of 250. So now all the papers in mains, it will be of 250 marks. Then after essay, there will be GS1, GS2, GS3, GS4. So like this, four general studies papers we have. And then two optional papers we have. So the optional subject we have to choose is one, and then we'll have two papers for the same optional subject, paper one and paper two. So like these are seven papers, and then two compulsory language papers. So in merit, what counts is only these seven papers at the end, what I told, essay, four GS papers, and two optional papers. Compulsory language papers are of 300 marks, and you have to score only 25% marks to qualify. So this is just of qualifying nature. The marks you obtain here does not count in the merit. So this mains marks and the third stage personality test is there. So that personality test marks, which personality test is of 275 marks, and out of that whatever marks you get, so that and the mains marks will consist of the list, and then according to your marks the list will be prepared, and you will be allocated your service according to the vacancies and your marks. So this was a brief. Now let us talk about individual paper. So let us first talk about prelims. So in prelims, first is general studies and second is CSET. So first let us talk about CSET. These days CSET is being very tricky. Even for the engineering students and maths students also, they are facing a lot of issues in CSET paper. So CSET has mainly three sections. Maths is there, reasoning is there, and then English comprehension part is there. So now it depends upon your comfort area that you can go through these three parts, and what in like I would recommend ki you should prepare all three portions. But if you are not comfortable, like I was not comfortable much in maths, so I focused mainly on English comprehension and reasoning. So from each part you will get around 25 to 30 questions, and if you are able to solve those questions, so you will get those qualifying marks. In CSET, the paper is of 200 marks, 200 each for CSET and GS. So out of 200 marks, you have to score just around 68 marks. So
if you even if you are scoring 68 marks, you are clearing the CSET paper. It is of qualifying nature, does not count into merit. So for comprehension, you can what you can do is you can rely on previous year papers, just to go through them and solve them. So you will get the idea that what is the meaning of conclusion here, inference here. So from previous year papers, you can practice your comprehension, and even your newspaper reading will help you there, because in newspaper, you are reading GS articles, you are reading political articles, sports articles, and something related to environment. So the same kind of articles would be there. So don't worry about the comprehension part. You just have to practice this. Just the thing is that the options are very similar in comprehension. So the so you have to understand the technicalities of the language used in the options. Okay, so this is all about comprehension part. Then let's go to reasoning part. In reasoning and maths, you can see that they both are integrated. So basic maths skills you should have, that up to 10th class, whatever you read. So just go through your concepts. And also, again, previous year papers will help you. And if you are preparing, you are going to appear in 2023. So I would recommend ki go through the CSET papers after 2018 only. Because since then, the CSET paper is being very tricky in maths and reasoning questions. From there, just get the themes, that on which themes questions are being asked, and then prepare accordingly. There are some YouTube channels also where you will get the this maths area and reasoning area, that our time and work questions are coming, clock questions are coming. So you can prepare accordingly, and reasoning also the same thing. And again, practice is the key. So go through previous year papers and also go through some mocks. Then one more thing is CSET paper, although it is of 200 marks, but it contains only 80 questions. So devise your time accordingly, and get a strategy that how many questions you are going to attempt. How I think that if you are able to, if your strategy is to get 100 plus marks in CSET, then easily you will be on the safer side. I also had this same strategy to get around 100 marks in CSET, and that proved to be a safer strategy. And even in original that CSET paper, I got exact 100 marks only. Then let's come to GS. So in general studies, syllabus is given by UPSC, but it is very very wide-ended, open-ended. So you cannot say ki this thing is going to come or this thing is not coming. So prelims is being very unpredictable. So what we can do, ki we can rely upon the on the subjects which are having high weightage. For example, polity is there, polity, economy, environment. These 3 to 4 subjects are there which are having more weightage in the in this. And again, history is also a very important subject, but in history the questions are very unpredictable. So first try to grab the low hanging fruits like polity, economy, environment. It is not much variable, so go through your basics, like whatever your static part is there, the books, standard books are there, and NCERTs are there. So go through them, revise them again and again, and you will find ki through them only the concepts are coming, like what is applicable, like how can you apply that in your prelims paper. Plus current affairs. So again, current affairs you have to do from newspaper. What were my sources were that for current affairs, I daily used to read newspaper. Now about newspaper, which newspaper to read? So the Hindu is there and Indian Express is there. You can read one of them, but there are 2 sections in both of the newspapers which are really important for UPSC exam. The Hindu contains text and context page, and then the Indian Express contains explain page. So read any one newspaper, and then of the other newspaper you can go through that one important page. And then you can go for PIB news. So there is government's website, PIBGOV.in.
So just go through that daily. You will get the information ministry-wise, and especially in budget, especially in parliamentary, when parliamentary sessions are going on, that time you will get good amount of information because the questions are asked in parliament and the ministers will reply. So according to that, you will get authentic information, and you can even cite that information and the source. This was about PIB. So this is the daily thing you will do. Then weekly, you can revise that. So for weekly, I used to go through YouTube channels which are providing this weekly thing. So for example, even Raj Malhotra IAS, it is there, and this channel provides weekly current affairs. So go through daily current affairs, weekly current affairs, and then monthly current affairs. Do it sincerely, because the current affairs part should not be avoided. It is, and also, if you don't go through current affairs, then you cannot link it with the static, and also in prelims paper and the mains paper, you won't be able to attempt the questions. Then monthly, for monthly thing, you can go through magazines. So many institutes, they are releasing their monthly magazines. There are many, like Vision is there, Insights is there. Even Raj Malhotra IAS, again, it gives this monthly current affairs. So go through them sincerely. If you revise like this, so in 1 month you are revising the same news, you are revising for 3 times, and it will percolate in your mind. And again, the current affairs, they don't change very drastically from 1 month to other month. But the flow should be there, the continuity should be there from last month to next month. Then, so this was about current affairs. Then in GS, other subjects are there which are overlapping with the main syllabus. Only few portions are there which are not overlapping. For example, there is a world history which is not asked in prelims. Then social justice, internal security. So these things are there, but see, there is no clear demarcation of the syllabus. So you cannot say that this thing cannot come. Just think that under the sun, everything can come, but it should be related to your syllabus. So how can you devise that what can come, what cannot? So go through again, go through previous year papers and find the themes, clean environment from plastic waste or from this pollution part. Questions are coming from animals or birds, like their IUCN status, their habitat, all those things are coming. So you can devise that what is going to come only from your previous year papers. Now about the sources, I'll talk according to mains, like from may in mains the syllabus is given for GS1, GS2, GS3, GS4. So accordingly we shall proceed. Before that, I will take up questions. So Shalu is asking that she's in final year graduation. Should she start preparation? So Shalu, if you are going to attempt for 2023, so of course you should start preparation. And even if you are going to prepare attempt in 2024, so you can start preparation. The ideal time duration for the preparation is considered 1.5 years. And even 2 years is a good thing, so that you can complete the syllabus on time. Then you can revise, and also the answer writing thing, which is very important, you can do that on time. So better if you are appearing in 23 or 24. So you must start preparing now. Okay, then second question is that मैंने 10th तक पढ़ा है और 12th प्राइवेट किया है, क्या मैं तैयारी कर सकती हूँ? ऑफ कोर्स आप कर सकते हैं. यूपीएससी में ऐसा कोई बाउंडेशन नहीं है कि आपने रेगुलर से किया है या प्राइवेट से किया है. उनको बस आपका जो मतलब ये बेसिक होता है उनका, कि आपका जो ग्रेजुएशन है उसमें आपने उसको बस आपने 60% का ऐसा कुछ क्राइटेरिया है. बाकी इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आपने ये प्राइवेट से किया है या रेगुलर से किया है. आप बिल्कुल इसके लिए प्रिपेयर कर सकते हो.
There are many students in Delhi who are living in Delhi, but they are pursuing their graduation from IGNOU. IGNOU जो कि एक ओपन यूनिवर्सिटी है, सो टाइम ज्यादा लेने के लिए, मतलब अच्छे से प्रिपेयर करने के लिए वो प्राइवेट से ही करते हैं. सो आप प्रिपेयर कर सकते हैं. नवीन, आपके जो क्वेश्चंस हैं, जो अभी मेरे मैं एड्रेस करने वाली हूँ, लाइक एनसीईआरटी कैसे पढ़ने हैं या रिवाइज कैसे करना है, और दिस थिंग की ऑप्शनल का क्या है, कोचिंग वगैरह का, तो वो सब मैं अभी आने वाले उसमें एड्रेस करती हूँ. उससे पहले जो क्वेश्चंस हैं मैं पहले वो ले लेती हूँ. सो वन स्टूडेंट इज आस्किंग कि वो 12th में है, शुड आई स्टार्ट प्रिपरेशन और ओनली शुड आई रीड न्यूज़पेपर और एनी डेली न्यूज़पेपर. अगर फर्स्ट थिंग तो कि लाइक आई वुड लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट कि आपको पता लग गया है कि आपको क्या करना है 12th क्लास में, बट आई वुड से कि आप जिस भी स्टेज पे हो, आप 12th में हो या कॉलेज में हो, तो उस टाइम की स्टडीज को आप फुल फोकस दीजिए. अपनी स्टडीज को बीपीएससी प्रिपरेशन के लिए अभी हैम्पर मत कीजिए. अगर आप 12th क्लास में हैं तो अपना जो भी आपने ले रखा है, आपका साइंस मैथ है, साइंस बायो है, आर्ट्स है, उसे अच्छे से पढ़िए. आपकी जो भी नॉलेज है, आपका जो बेस है स्कूल का, ये बहुत हेल्पफुल होता है यूपीएससी की जर्नी में. बिकॉज यूपीएससी एनसीईआरटी से, जैसे सब कहते हैं कि एनसीईआरटी ही यूपीएससी का बाइबल टाइप होता है, तो वो सब आप कब कहाँ पढ़ते हैं स्कूल में, तो उस चीज को आप उस चीज पे फोकस रखिए. और जो की बात है कि आप 12th में क्या कर सकते हैं, तो एक तो अपने स्टडीज पे फोकस कर कीजिए, आपने जो भी एनसीईआरटी है उसे अच्छे से कर लीजिए, और प्लस आप न्यूज़पेपर रीडिंग की हैबिट डाल सकते हैं. न्यूज़पेपर रीडिंग ओनली यूपीएससी कैंडिडेट्स के लिए नहीं है, तो आप एक अच्छी हैबिट को डेवलप कर सकते हैं कि आप न्यूज़पेपर रीडिंग स्टार्ट कर दीजिए. तो उससे ये रहेगा कि जब भी आप यूपीएससी प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे, यू विल हैव गुड अमाउंट ऑफ नॉलेज, प्लस कॉन्टिन्यूटी रहेगी, और जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ेंगे तो यू विल गेट दिस थिंग कि यस, मैंने वहां पढ़ा था. आई एम ओनली इज आस्किंग कि इज इट सफिशिएंट टाइम टू स्टार्ट फ्रॉम नाउ. सी, इट डिपेंड्स कि आपका कौन सा अटेम्प्ट है, एंड इवन 2023 के लिए अटेम्प्ट के लिए भी ये मैं कहूंगी कि बिल्कुल सफिशियंट टाइम है, लेकिन आप अपने सोर्सेस को मिनिमम रखिए और मल्टीपल रिविजन्स पे फोकस कीजिए. और किसी भी सब्जेक्ट में आपको पीएचडी करने की जरूरत नहीं है. सी, इट्स अबाउट जनरल स्टडीज, तो आप ऊपर ऊपर का मतलब अच्छे से करके प्रीवियस ईयर पेपर्स को साथ में रखिए, सिलेबस को साथ में रखिए, और अगर आप स्टिक रहेंगे टू द सिलेबस एंड टू द प्रीवियस ईयर पेपर्स, तो आप 23 के अटेम्प्ट के लिए भी फुली प्रिपेयर्ड है हो सकते हैं. और प्रिलिम्स के बाद, आपको प्रिलिम्स और मेंस के बीच में यू विल गेट अराउंड 3.5 मंथ्स, तो उसमें भी काफी सफिशियंट टाइम होता है कि आप फुल लाइक आंसर राइटिंग करते हैं, जिसमें फुल एंड टेस्ट देते हैं. जैसे मैंने भी फुल एंड टेस्ट ओनली अपने प्रीलिम्स के बाद ही दिए थे, तो वहाँ पे भी सफिशिएंट टाइम होता है. तो लाइक आई वुड से कि हाँ, अगर आप अभी से भी स्टार्ट कर सकते हैं, करते हैं, तो आप बिल्कुल 23 के अटेम्प्ट के लिए तैयार है. राहुल इज आस्किंग कि आर 9 months ऑफ डेडिकेटेड एफर्ट्स रियली इनफ? यस, आई थिंक 9 months ऑफ डेडिकेटेड एफर्ट्स अगर आप कह रहे हैं, तो उसमें आप अपने थोड़ा स्टडी आवर्स बढ़ा दीजिए और दैट वुड बी इनफ. ओके, तो बबली सिंह इज आस्किंग कि मैम, कोचिंग इज नेसेसरी और नॉट फॉर सिविल सर्विसेज प्रिपरेशन? सी, देयर इज अ डिबेट अराउंड दिस, एंड नाउ इट डिपेंड्स अपॉन योर कैलिबर एंड योर डिसिप्लिन आल्सो, कि पंचुअलिटी कितनी है, आप डिसिप्लिन कितने हैं. इफ यू कैन डू ऑन योर ओन, लाइक कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिन्होंने 10th में 12th में कभी कोचिंग नहीं की होती है, उन्हें कोचिंग से पसंद ही नहीं है कोचिंग से पढ़ना, तो आप उसको अपने आप ही कर सकते हैं. सेम चीजें रहेगी. देखिए, कोचिंग में हम कितना भी पढ़ ले, सेल्फ स्टडी नहीं करेंगे तो कुछ होता नहीं है. तो अगर आपको सेल्फ स्टडी भी करनी है, तो उसके लिए आप अपने सोर्सेस देखिए.
मतलब टॉपिक्स की वीडियोस देखिए, वहां से अपने सोर्सेज नोट डाउन कीजिए, जो भी एनसीईआरटी का स्टैंडर्ड बुक्स है उन्हें ऑर्डर कर सकते हैं, आप बुक मार्केट से ले सकते हैं और वहां से आप प्रिपेयर कर सकते हैं। प्लस यूट्यूब पे काफी फ्री मटेरियल भी अवेलेबल है, जैसे देखिए राजमहिंद्रा आईएएस पे डेली हिंदू न्यूज़पेपर डिस्कशन होता है, तो हम वहां से वो देख सकते हैं। कई सारे यूट्यूब चैनल्स पे आपको बहुत सारा कंटेंट मिल जाएगा, सब्जेक्ट वाइज भी मिल जाएगा कि उन्होंने पूरी एंशियंट मेडाइवल मॉडर्न हिस्ट्री कंप्लीट करा रखी, इकोनॉमी जियोग्राफी, तो ये जो भी मटेरियल है इट इज टू हेल्प कैंडिडेट्स ओनली। तो अगर इवन इफ आप कोचिंग नहीं करना चाहते हैं, यू कैन गो फॉर दिस मटेरियल। एंड दिस डिबेट अबाउट कि करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, इसका कोई क्लियर कट रूल तो है नहीं कि करनी है और नहीं करनी है। अगर लाइक यू फील लाइक कि मुझे जरूरत है, प्लस आपके पास सफिशियंट टाइम होना चाहिए उस चीज के लिए, लाइक 24 के अटेम्प्ट के लिए अभी बच्चे कर सकते हैं कोचिंग, लेकिन अगर किसी का 23 में अटेम्प्ट है तो अभी कोचिंग ज्वाइन करने का आई डोंट थिंक एनी कोई मीनिंग है, बिकॉज यू वॉन्ट गेट टाइम फॉर द सेल्फ स्टडी। सो इट ऑल्सो डिपेंड्स अपॉन द टाइम, जैसे आप कॉलेज में हैं तो आप कोचिंग ले सकते हैं, तो अगेन कम्प्लीटली ये आपके कैलिबर पे भी डिपेंड करता है कि आपके कॉन्सेप्ट कितने क्लियर हैं, आप अगर डिसिप्लिन है कि डेली आप खुद से एक स्ट्रेटेजाइज मैनर में पढ़ सकते हैं, आपने अपना टाइम टेबल बना रखा है और उसमें आप अपना सिलेबस कवर कर रहे हैं, तो ऑफ कोर्स यू डोंट नीड कोचिंग। लेकिन अगर आप फॉर एग्जांपल कोई इंजीनियरिंग बैकग्राउंड वाले होते हैं, उन्हें कोई लाइक दे डोंट हैव एनी आइडिया अबाउट आर्ट सब्जेक्ट नाउ, तो ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट्स के लिए वो लोग कोचिंग लेते हैं। अगेन देन ऑप्शनल सब्जेक्ट इज देयर, तो आई कंप्लीटेड माई ग्रेजुएशन इन बॉटनी बट आई टुक सोशियोलॉजी। सो अगर ऐसा ह्यूमैनिटीज का सब्जेक्ट है जिसके बारे में आपको कोई आइडिया नहीं है, तो यू कैन गो फॉर कोचिंग ऑफ कोर्स, एंड ऑप्शनल जैसे कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आई थिंक ऑप्शनल की कोचिंग तो कर ही लेनी चाहिए अगर आपके पास सफिशियंट टाइम है एंड यू कैन अफोर्ड इट। बट कोई ऐसा क्लियर कट रूल नहीं है, आपको करनी ही है और करने वाले ही पास होते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। कई सारे टॉपर्स आपने देखे होंगे जो घर से पढ़ते हैं और उन्होंने कोई कोचिंग नहीं की होती है, तो इट कम्प्लीटली डिपेंड्स अपॉन यू। अगर आपको नहीं करनी है डोंट गो फॉर इट, बट जस्ट बी डिसिप्लिन इन योर डेली लाइफ। ओके सो वन कैंडिडेट इज आस्किंग कि यूपीएससी के अंदर फिजिक्स मैथ्स केमिस्ट्री एंड बायो इम्पोर्टेंट है या नहीं है, विल दे आस्क एनी टाइप ऑफ क्वेश्चंस। सी बायो इज वेरी इंपॉर्टेंट, बायो इज द पार्ट ऑफ एनवायरमेंट ओनली, तो एनवायरमेंट के अंदर बायोलॉजी का आ जाता है, मतलब बायोलॉजी साइंस एंड टेक एंड एनवायरमेंट दोनों का पार्ट है तो उसमें आता है। एंड फिजिक्स मैथ्स, मैथ्स आई टोल्ड यू कि सी सेट में आता है, और फिजिक्स एंड केमिस्ट्री तो ये हार्डकोर, इसके कोई कॉन्सेप्ट्स नहीं आते हैं लेकिन एप्लीकेबिलिटी वाले ऐसे आते हैं, तो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री का आपको एक वेग आइडिया होना चाहिए कि ऐसा चीज होता है, ये होता है, तो वो थोड़ा थोड़ा आता है। ओके सो एक क्वेश्चन मैं लेती हूँ इसमें कि आपने ऑप्शनल को कैसे सेलेक्ट किया था, ये काफी क्वेश्चन ऐसा डिबेटेबल है थोड़ा ये भी। इसके अंदर मैंने तीन चार पॉइंट्स ऐसे माइंड में रखा था। फर्स्ट थिंग आई कंप्लीटेड माय ग्रेजुएशन इन बॉटनी, और बॉटनी एक ऑप्शनल सब्जेक्ट है प्रोवाइडेड बाय यूपीएससी, बट फर्स्ट थिंग कि मेरे पास इसमें कॉन्फिडेंस इतना नहीं था कि मैं इसको कर लूंगी, बिकॉज इसमें वास्ट सिलेबस होता है। सेकेंड थिंग लैक ऑफ गाइडेंस, अगर हम मार्केट में देखते तो वहाँ पे कोचिंग के नाम पे भी एक इंस्टीट्यूट ही अवेलेबल था, ओनली उसी इंस्टीट्यूट की मोनोपोली टाइप कह सकते हैं, वहीं से आप पढ़ोगे, वहीं से टेस्ट सीरीज दोगे, वहीं के टीचर्स आपको गाइड करेंगे, तो शायद आपका आपको एक होलिस्टिक व्यू नहीं मिल पाएगा कि आप प्रिपरेशन में कहाँ है। एंड थर्ड की वहां से कोई टॉपर्स नहीं थे, तो यही कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको माइंड में रखने हैं। बट सबसे इम्पोर्टेंट चीज है कि यू शुड बी इंटरेस्टेड इन दैट, आपको पढ़ते टाइम ऐसा फील नहीं होना चाहिए कि मैं क्यों पढ़ रहा हूँ या क्या पढ़ रहा हूँ या कुछ और ऑप्शन ले लेता। आपके पास ये ऑल्टरनेटिव नहीं होना चाहिए कि मेरे पास कुछ और ऑप्शन होता, दिस इज फर्स्ट थिंग। सेकेंड, लुक एट द सिलेबस, अगर ये जीएस के मतलब एक तो छोटा हो थोड़ा सिलेबस, मतलब इतना छोटा तो कम तो होगा नहीं, बस ज्यादा बड़ा भी ना हो, इतना ओपन एंडेड कि आपसे कवर ना हो, बिकॉज जो मेंस के टाइम पे रिविजन के लिए हमें बहुत कम टाइम मिलता है, तो सेकेंड कि उसका सिलेबस थोड़ा कम हो। थर्ड कि इट शुड बी ओवरलैपिंग विद जीएस, ऐसा आप देख सकते हो, तो जो सोशियोलॉजी है तो उसका काफी वो एस एम में मुझे काम आया, जीएस 1 में, जीएस 2 में, इवन जीएस 4 में उसके कुछ कॉन्सेप्ट,
आई यूज्ड, तो उसका जो ओवरलैपिंग चीज थी है, कि जीएस में भी ओवरलैप हो जाएगा, दैट थिंग आई थॉट अपॉन, कि इसलिए मैं सोशो ले लेती हूँ. फोर्थ इज कि मार्केट में बहुत ज्यादा गाइडेंस अवेलेबल है हर पर्सपेक्टिव से, जैसे टॉपर्स उसके बहुत हैं, AI1 2 सब मिल जाते हैं. सेकंड है कि आपको जो इंस्टीट्यूट्स हैं, इवन कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं, तो वहाँ पे कई अच्छे टीचर्स हैं, इंस्टीट्यूट्स का मटेरियल है और मार्केट में भी काफी मटेरियल अवेलेबल है. तो यही चीज है कि गाइडेंस बहुत ज्यादा अवेलेबिलिटी जो सोशो के लिए. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, कि ये हमारी सोसाइटी की ही स्टडी थी. आई थॉट कि थोड़ा इजी है, मैंने सारी चीजें देखी हुई है एक बार, एंड एडमिनिस्ट्रेशन में इवन आफ्टर सिलेक्शन इट विल हेल्प यू. तो ऐसे ही कुछ सब्जेक्ट्स हैं जो यूजुअली ऐसे बच्चे जो लेते हैं जिनका कोई बैकग्राउंड ना हो, तो ऐसे कुछ 3 4 ऑप्शंस मैं कहूंगी. जैसे एक सोशो है इसमें, एक एंथ्रो है, एक पब्लिक एड है. तो यही कुछ ऐसे 3 4 ऑप्शनल्स हैं जिसमें आप विदाउट बैकग्राउंड भी आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हो. एंड इवन आई हैव सीन पीपल परफॉर्मिंग वेल. एंड मेरे ऑप्शनल की मैंने भी, मुझे इतना सफिशिएंट टाइम नहीं मिला था कि मैं बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर सकूं, बट इट प्रूव्ड टू बी अ गुड ऑप्शनल फॉर मी. तो यही सारी चीजें हैं, आप जो ऑप्शनल उसमें डिसाइड कर सकते, जो फैक्टर्स आप यू विल बी दीज फैक्टर्स यू विल टेक इनटू अकाउंट व्हाइल डिसाइडिंग योर ऑप्शनल. अगेन अंकिता इज आस्किंग कि शी इज इन 12th क्लास, हाउ टू प्रिपेयर. अगेन अंकिता, प्लीज फोकस ऑन योर स्टडीज, लाइक 12th स्टैंडर्ड का आपका जो भी है एनसीईआरटीज वगैरह, एंड बोर्ड में आपको लाइक उसमें भी आपको अच्छे मार्क्स चाहिए टू गेट अ गुड कॉलेज. और सेकेंड थिंग इज कि अगर आपको अभी स्टार्ट करना है तो यू कैन स्टार्ट न्यूज पेपर रीडिंग, बट दैट्स इनफ. न्यूज पेपर रीडिंग अभी के लिए इनफ है. जब आपका अटेम्प्ट हो तो उससे 2 साल पहले यू कैन स्टार्ट होल हार्टेड प्रिपरेशन. ओके, सो नाउ आई थिंक आई विल स्टार्ट विद माय बुक लिस्ट, एंड देन वील टेक अप अदर क्वेश्चंस. सो वन मोर थिंग, कि वन पर्सन इज आस्किंग से यू शुड बी क्लियर अबाउट द एग्जाम बिकॉज यू आर प्रिपेयरिंग फॉर दिस. यू आर गिविंग योर वेरी, मतलब जो आपकी जिंदगी के सबसे अच्छे साल होते हैं वो आप इस प्रिपरेशन में दे रहे हो, तो यू शुड बी अवेयर अबाउट दिस एग्जाम. ऐसे एग्जाम में ये होता है कि यूजुअली जो वैकेंसीज आती है डिपेंड करती है कि DOPT कितनी वैकेंसीज निकालते हैं, उसी अकॉर्डिंग UPSC बताते हैं. तो इसके अंदर अभी जैसे इस साल देर आर अराउंड 1,050 वैकेंसीज जो अभी 2022 के लिए आ रही है. तो ऐसा सेम थिंग ऐसा होता है कि कभी 700 800 वैकेंसीज आती है इसके अंदर भी. अंदर मतलब जो ये टोटल लाइक 1,000 वैकेंसीज है, तो इसके अंदर भी एक ब्रेकअप होता है टू फॉर द सर्विसेज. तो नॉट एवरीवन गेट बिकम्स IAS आफ्टर क्लियरिंग दिस एग्जाम. IAS ओनली टॉप 180 बनते हैं, जैसे अभी ट्रेंड देखा गया तो 180 IAS DOPT सेलेक्टिंग. तो 180 टॉप जो 180 होते हैं ओनली वही IAS बनते हैं. देन प्रेफरेंस होता है IFS वर्सेस IPS होता है. तो जो बच्चे IFS चूज करते हैं, IFS की कट ऑफ हाई जाती है, तो IFS की और उसकी सीट्स भी कम होती है, तो पहले वो फिल हो जाती है, देन IPS आता है, देन IPS की सीट्स फिल होती है, और उसके बाद IRS है, तो IRS में भी IT है, कस्टम्स है, और फिर डिफेंस एस्टेट है, डिफेंस अकाउंट्स है, सिविल अकाउंट्स, ऑडिट एंड अकाउंट्स, बहुत सारी ऐसी सर्विसेज होती है. तो जस्ट बी क्लियर इन योर माइंड कि नॉट एवरीवन बिकम्स IAS. अगर आप इस एग्जाम को क्लियर कर रहे हो तो यू शुड बी इन टॉप 180 अगर आप इसका कर रहे हो. एंड अगेन देन रिजर्वेशन थिंग इज देयर, तो उस पे भी डिपेंड करता है EWS OBC SC ST PWD इनकी कितनी सीट्स है. तो वी कैन नॉट इवन से कि टॉप 180 में अगर आ जाते हैं तो IAS ही बनते हैं. और इसमें बहुत सारे ऐसी चीजें हैं कि PWD अगर कोई कैंडिडेट आ गया है तो वो थोड़ा ऊपर चला जाएगा. और सेकेंड थिंग इज कि सबका सिलेबस सेम है, IAS IPS IFS IRS सबकी एग्जाम ये सेम ही होती है, वही प्री होगा, मेंस होगा, इंटरव्यू होगा, एंड दिस फॉरेस्ट सर्विसेज थिंग, तो UPSC उसको साथ में ही कंडक्ट करवाते हैं. तो जब आप एग्जाम का फॉर्म फिल करेंगे तो यू विल गेट दिस थिंग, कि मतलब जब आप अवेल ऑप्शन डालते हैं तो उसमें आएगा कि आप
यू आर अप्लाइंग फॉर इंडियन सिविल सर्विसेज और द इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज और बोथ. तो अगर आप साइंस बैकग्राउंड से, मतलब जो भी है, आप अगर बोथ के लिए करेंगे तो आपका दोनों में जाएगा. फॉरेस्ट सर्विसेज का कट ऑफ यूजुअली 15 मार्क्स हाई होता है सिविल सर्विसेज की कट ऑफ से. उसकी सीट्स भी कम ही होती है, 100 आ जाएगी, कभी 150 सीट्स आ जाएगी. और फॉरेस्ट सर्विसेज का जो सिलेबस है तो वो यहाँ पे प्री में बिल्कुल सेम रहेगा. मेंस में वहाँ पे दो ऑप्शनल सब्जेक्ट होते हैं एंड ओनली साइंस ऑप्शनल सब्जेक्ट्स होते हैं, लाइक इंजीनियरिंग के होंगे, बॉटनी, जूलॉजी, एग्रीकल्चर, ये सारी चीजें भी ह्यूमैनिटीज के ऑप्शंस नहीं होते हैं. इसलिए ह्यूमैनिटीज और कॉमर्स वाले बच्चे उसके लिए वैसे फिल नहीं करते हैं. और प्री के बाद पूरा का पूरा फॉरेस्ट सर्विसेज का जो एग्जाम प्रोसेस है वो बिल्कुल सेपरेट होता है, और सिविल सर्विसेज का अपना बिल्कुल सेपरेट रहता है. तो ये एक चीज मुझे क्लियर करनी थी. देयर इज अ क्वेश्चन, लॉ लॉ से यूपीएससी कर सकते हैं क्या? ऑफकोर्स, लॉ एक ऑप्शनल दिया गया है यूपीएससी की साइट से. आप यूपीएससी की वेबसाइट पे जाइए और वहां पे आप सीधा बस ओनली ये डाल दीजिए, यूपीएससी सिविल सर्विसेज सिलेबस. एक बड़ी सी पीडीएफ आपके पास ओपन होकर आएगी, ये अराउंड 70 पेजेस, 70 to 80 पेजेस. वहां पर आपका आपको सारी एग्जाम स्कीम लिखी होगी, कितने ऑप्शंस अवेलेबल हैं वो होगा, और जो भी आपको मैंने कंपलसरी इंडियन लैंग्वेज के बारे में बताया था, जो मेंस में एक पेपर होता है वहाँ पे वो सारी लैंग्वेजेस कौन सी है एंड आपको किसके लिए ऑप्ट करना है वो वहाँ पे मिल जाएगा आपको. और जो भी सारे ऑप्शंस हैं उनके सिलेबस आपको मिल जाएंगे. तो इवन इफ यू वांट टू डिसाइड कि किस ऑप्शन को लेना है तो उस ऑप्शन के सिलेबस से जाइए एक बार, उसके प्रीवियस ईयर पेपर देख लीजिए, आपको ईजी लग रहा है तो गो फॉर दैट. वन पर्सन इज आस्किंग कि कैन आई टेक मैथ्स बिकॉज आई हैव BA+ मैथ्स प्लस इकोनॉमिक्स. सी वन मोर थिंग, वाइल यू आर डिसाइडिंग योर ऑप्शनल तो नेवर एवर डिसाइड ऑन द बेसिस ऑफ द जनरल स्टडीज पार्ट, बिकॉज वेन आई प्रिपेयर इकोनॉमिक्स फॉर माई जनरल स्टडीज आई फेल्ट कि आई नो एवरीथिंग, नाउ आई एम वेरी कंफर्टेबल विद दिस. बट देन आई लुक एट द सिलेबस ऑफ द इकोनॉमिक्स, सो इट इज कम्प्लीटली डिफरेंट. सो डोंट जज दिस थिंग फ्रॉम योर कॉलेज सिलेबस बिकॉज द सिलेबस इज नेवर सेम, एंड वो भी जो GS का सिलेबस है उसके बेसिस पे भी आप जज मत कीजिए ऑप्शनल को. आप पर्टिकुलर ऑप्शनल का ही सिलेबस देखें और ऑप्शनल के ही प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको देखने हैं, बिकॉज GS में और ऑप्शनल में काफी डिफरेंस होता है. ऑप्शनल एक इनडेप्थ स्टडी होती है आपके, आप जो कॉलेज में 3 इयर्स जो ऑनर्स करते हैं बच्चे, चाहे जिस फॉर एग्जाम्पल किसी ने बॉटनी ऑनर्स किया है तो उसी को एक वही बॉटनी के सिलेबस को मैच कर सकते हैं. इवन अगर आपने लाइफ साइंसेस से किया है जो जनरल BSc होती है तो भी आपको पता चलेगा कि बॉटनी में काफी एक्स्ट्रा चीजें उसमें पूछी गई है सिलेबस में. सेम ऐसे ही अगर आप नॉर्मल BA कर रहे हैं, जनरल BA आपने BA प्रोग्राम वाला कर रहे हैं, उसमें 3 4 सब्जेक्ट्स आपने ऑप्ट किए होते हैं कॉलेज में, तो उसके बेसिस पे आप जज मत कीजिए कि मैं इकोनॉमिक्स ले लूँ ऑप्शनल. आप इकोनॉमिक्स या मैथ्स जो भी है, ये जो टेक्निकल सब्जेक्ट है इसमें यू शुड बी वेरी वेरी केयरफुल व्हाइल चूजिंग योर ऑप्शनल. ओके, वन पर्सन इज आस्किंग कि मैम कैन आई रिप्लेस न्यूज़पेपर बाय मंथली कंपाइलेशंस विद रेगुलर रिवीजन. सो देयर इज अ बिग नो फॉर दिस, यू कैन नॉट रिप्लेस न्यूज़पेपर बाय एनीथिंग. न्यूज़पेपर तो आपको डेली पढ़ना ही है, और इवन मंथली कंपाइलेशंस, सी एक बार को आप मंथली कंपाइलेशन अवॉइड कर सकते हैं, न्यूज़पेपर नहीं कर सकते. न्यूज़पेपर में ऐसी बहुत सारी चीजें होती है जैसे कि मंथली कंपाइलेशंस वाले मतलब जो इंस्टीट्यूट्स हैं वो भी मिस कर देते हैं, तो इसलिए न्यूज़पेपर आपको पढ़ना ही है. एंड एनीथिंग यू आर लुकिंग एट कि ये चीज शायद मुझे याद नहीं रहेगी या फिर ये मैगजीन में नहीं आएगी, तो प्लीज नोट इट डाउन. मतलब आप अपने नोट्स बना सकते हैं, हम इस पे वाइड डिस्कशन विल हैव कि नोट्स कैसे बनाने हैं. सॉरी, गिव मी 2 मिनट्स.
Okay, so let us start with the book list now. Okay, we'll have this short thing about the book list because I know कि हर टॉपिक्स आप सुन रखे होते हैं, बट एक शॉर्ट मतलब ब्रीफ में मैं बता देती हूँ कि मेरा मेरी बुक लिस्ट क्या रही है. इसको आपको किसी भी टॉपिक को ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है और मुझे भी नहीं करना है, बस आप एक बुक लिस्ट एक बार सुन लीजिए. सो लेट्स स्टार्ट विद GS1. GS1 के अंदर सबसे पहले हिस्ट्री का पोर्शन होता है. हिस्ट्री के अंदर देर आर थ्री पार्ट्स. एंशियंट होगा, एंशियंट के साथ ही आर्ट एंड कल्चर आप क्लब कर सकते हैं. देन मेडाइवल है एंड उसके साथ ही मॉडर्न हिस्ट्री हो जाएगा. तो आप पहले एंशियंट के बारे में बात करें तो एंशियंट के लिए देयर इज ओल्ड एनसीईआरटी जो कि RS शर्मा सर के हैं. वो काफी अच्छी एनसीईआरटी एंड तमिलनाडु बोर्ड की भी बुक्स है. तो आप या तो तमिलनाडु बोर्ड का चूज कर सकते हैं या फिर RS शर्मा कर सकते हैं, विच एवर सूट्स यू. आर्ट एंड कल्चर के लिए अगेन एनसीईआरटी है और आप यू कैन गो थ्रू दैट. एंड एक नितिन सिंघानिया की बुक भी है तो उसको आप मतलब मैंने तो थीम वाइज ही देखा था कि आर्किटेक्चर, जैनिज्म, बुद्धिज्म एंड दिस भक्ति मूवमेंट की यहाँ से ज्यादा क्वेश्चन आते हैं. तो आई जस्ट वेंट थ्रू दीज थीम्स बिकॉज आई वॉज नॉट वेरी गुड एंड नॉट वेरी इंटरेस्टेड इन आर्ट एंड कल्चर. और अगर इफ इट इज यू हैव अ गुड होल्ड टू over ancient and art and culture, so you can go through the whole book also. Then second is medieval. So for medieval history, सतीश चंद्रा की बुक है एनसीआरटी की. ये ओल्ड एनसीआरटी के बारे में मैं बात कर रही हूँ तो वो भी काफी अच्छी बुक है. अगेन मेडाइवल में मैंने ज्यादा नहीं पढ़ा था, एक विजयनगर एम्पायर से ज्यादा क्वेश्चन आते हैं वो देखे थे. और पूरी एनसीआरटी में जितने भी ऐसे टर्म्स आते हैं जो कि दे आर स्पेसिफिक टू द पर्टिकुलर पीरियड की मतलब ऐसे कुछ चीजें होती है जैसे सभा हो गया ऐसा करके कि ये कौन से वर्ड्स हैं. लाइक आई जस्ट नोटेड डाउन की एक शीट पे कि ये वर्ड्स एनसीईआरटी में यूज किए गए थे, इनका ये मीनिंग होता है. और साइड में आपको अगर मतलब आप पीरियड भी लिख सकते हैं कि ये अर्ली वेदिक का टाइम था या मौर्यन एम्पायर का था, बिकॉज कुछ ऐसे टर्म्स हैं जिनका मीनिंग चेंज होता है. मतलब एक पीरियड से दूसरे पीरियड में उनका मीनिंग चेंज हो रहा है, तो ऐसे टर्म्स को तो स्पेशली आप लिख ही लीजिए. ओके, देन मॉडर्न हिस्ट्री इज देयर. तो मॉडर्न हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम है जो मैंने होल हार्टेडली स्पेक्ट्रम ही की थी. और उसके बाद एक विपिन चंद्रा है. विपिन चंद्रा जो एनसीईआरटी है तो काफी वो स्टोरी टाइप है, मुझे बहुत लेंथी सी ऐसी लगी थी. तो स्पेक्ट्रम मतलब जो टू द पॉइंट है, तो इसलिए मैंने वो पढ़ ली थी. बट इफ यू आर नॉट गेटिंग द स्टोरी इन योर माइंड, मतलब जैसे स्पेक्ट्रम है कुछ पॉइंट्स हैं वेयर मतलब एक ब्रिकेज दिखता है आपको, यू कैन नॉट लिंक दी लास्ट थिंग विद द नेक्स्ट थिंग. तो वहां पे आप एनसीईआरटी की हेल्प ले सकते हैं. देन मतलब ये आपका मॉडर्न तक हो गया है. उसके बाद हम आते हैं जियोग्राफी पे. तो जियोग्राफी पे आई वेंट थ्रू ओनली एनसीईआरटीज. 12th क्लास और 11th क्लास दोनों की दो दो एनसीईआरटीज हैं, तो इसमें इंडियन जियोग्राफी होगा, फिजिकल जियोग्राफी होगा. तो मैंने ओनली एनसीईआरटी से ही किया था, प्लस करेंट अफेयर्स जो भी न्यूज में रहता था वो. और अभी क्या ट्रेंड देखा जा रहा है कि जो जियोग्राफी है, एनवायरनमेंट है और डिजास्टर मैनेजमेंट है, इन तीनों को क्लब किया जा रहा है यूपीएससी की साइड से, चाहे आप प्री में देखें चाहे मेन्स में देखें. देखिए यूपीएससी में चाहे सिलेबस है, अलग अलग पेपर्स हैं, बट कुछ भी क्लियर कट डिमार्केशन कहीं नहीं है. यूपीएससी की कोई ऑब्लिगेशन नहीं है कि अगर कोई चीज हम इकोनॉमी की मानते हैं तो वो सोसाइटी में नहीं पूछा जाएगा. एक एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ कि 2021 के पेपर में देर वॉज अ क्वेश्चन ऑफ क्रिप्टो करेंसी. क्रिप्टो करेंसी हम यूजली इकोनॉमी का पार्ट मानते हैं, विच इज पार्ट ऑफ GS3, लेकिन ये क्वेश्चन GS1 में आया था. तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप देखेंगे. तो यूपीएससी को जैसे अनप्रिडिक्टेबल सर्विस कमीशन भी कहते हैं, तो वहाँ पे सब कुछ अनप्रिडिक्टेबल होता है. तो प्लीज ऐसा क्लियर कट डिमार्केशन मत रखो कि ये सब्जेक्ट का है, आपको सोर्सेज जो है, लेकिन आप जो करंट अफेयर्स देख रहे हैं तो प्लीज उनको लिंक करने की कोशिश करो, एक सब्जेक्ट को दूसरे सब्जेक्ट से, एक पेपर को दूसरे पेपर से. तो ये यहाँ ज्योग्राफी होता है. उसके बाद इंडियन सोसाइटी का पार्ट आता है. तो इंडियन सोसाइटी के लिए आई डिड नॉट गो थ्रू एनी बुक लाइक सेपरेटली बिकॉज माई ऑप्शन वॉज सोशियोलॉजी. सो आई हैड कॉन्फिडेंस अबाउट सम ऑफ द टर्म्स बिकॉज ऑप्शनल वालों के लिए GS वाला सिलेबस काफी इजी पड़ जाता है. तो इसमें कुछ टर्म्स हैं इंडियन सोसाइटी वाले में, तो जो भी कम्युनलिज्म और सेक्युलरिज्म, हर किसी की एक डेफिनेशन प्रिपेयर कर लीजिए. और अगर करंट अफेयर्स से रिलेटेड कोई एग्जाम्पल है, चाहे कोई कोर्ट का जजमेंट है
या फिर कोई एग्जाम्पल्स ऐसे चल रहे हैं कि वहां पे ऐसी चीज हुई है या कम्युनल हार्मनी के लिए किसी ने कुछ किया है, जैसे आपने सुना होगा कहीं जगह पे कि मतलब जब ईद होती है, ईद जो उनका शाम का खाना होता है उस चीज को मंदिरों में खिलाया गया, या फिर मुस्लिम्स और हिंदू वाला जो चीज है, या फिर किसी और चीज है, ऐसा कोई भी आप एग्जाम्पल न्यूज में पढ़ते हैं तो आप उसे अपने पास नोट डाउन करके लिख सकते हैं और बाद में ही मेंशन कर सकते हैं। तो इससे आपके एग्जाम्पल आपके क्वेश्चन में नॉवेल्टी आती है और करंट अफेयर्स आपका लिंकेज दिखता है, तो ज्यादा चांसेस हैं कि आपको बेटर मार्क्स मिलते हैं। तो इसके अंदर सोसाइटी के अंदर आपको यही करना है कि आपको पहले तो जितने भी सिलेबस में कीवर्ड्स हैं सबका डेफिनेशन आपके पास, सबकी डेफिनेशन होनी चाहिए। देन सेकेंड थिंग, यूपीएससी के प्रीवियस ईयर पेपर्स लीजिए, सोसाइटी के आपको लास्ट 10 ईयर्स के पेपर्स आ रहे ना, वहाँ पे थीम्स ढूंढे। आप देखेंगे कि सोसाइटी में ज्यादा कुछ अलग खास आता नहीं है, वही पूछेंगे कि कम्युनलिज्म के क्या फैक्टर्स हैं इंडिया के अंदर, मतलब क्या इम्प्रूवमेंट हुआ है या नहीं हुआ है, कि अभी प्रेजेंट टाइम पे रिवाइवल हो रहा है इसका, ये रिलीजियस रिवाइवलिज्म एंड ऑल, फंडामेंटलिज्म, ये सब चीजें यही आएगा, या फिर इंडियन सोसाइटी के फीचर्स आएंगे, और मतलब ग्लोबलाइजेशन वेस्टर्नाइजेशन, मोर और लेस सेम थीम पे ही क्वेश्चन आते हैं। अगर आपको अराउंड मतलब ये जो भी थीम्स है आपको 15 to 20 थीम्स मिलेगी, इससे ऊपर नहीं मिलेगा, बस आप इनको प्रिपेयर कर लेंगे तो द सेम कंटेंट वी विल बी एबल टू यूज इन अदर क्वेश्चंस। कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए बस आपको अकॉर्डिंगली उसको मॉडिफाई करना है अकॉर्डिंग टू द डिमांड ऑफ द क्वेश्चन। तो क्वेश्चन का कॉन्टेक्स्ट समझना भी काफी इंपॉर्टेंट है, उसके बाद ही आपको वो कंटेंट लिखना है। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट इंडियन सोसाइटी। इसके अंदर आपको ज्यादा कुछ आप एनसीआरटी कर सकते हैं 11th 12th की, उसमें भी ज्यादा थियोरिटिकल चीजों में आपको जाने की जरूरत नहीं है, जहाँ पे थिंकर्स हैं। जनरल स्टडीज के लिए इट इज नॉट एडवाइजेबल टू रीड थिंकर्स और टू मेंशन थिंकर्स, आप जीएस के परस्पेक्टिव से ही लिखिए। एनसीईआरटी के बाद आप थीम्स देख लीजिए और जो डेफिनेशन और एग्जाम्पल्स वाला पार्ट है, यहाँ पे GS 1 हमारा कंप्लीट होता है। सेकंड आपके लिए आता है जो GS 2 का है, पॉलिटी, लक्ष्मीकांत इज बाइबल वी ऑल नो। उसके बाद पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन का एक लक्ष्मीकांत से हो जाता है। आप मेंस के लिए PRS इंडिया को भी फॉलो कर सकते हैं, ये गवर्नमेंट वेबसाइट है। यहाँ पर क्या होता है कि जितने भी बिल्स हैं, चाहे वो लोकसभा में इंट्रोड्यूस किए गए हैं, वो राज्य लोकसभा से पास होकर राज्यसभा में अभी पेंडिंग है या प्रेसिडेंट के पास पेंडिंग है, तो ऐसे जो भी बिल्स हैं जो एक्ट पास हुए हैं जो रिसेंट ईयर्स में है, तो उसका आपको पूरा एक लिस्ट मिल जाएगी। और इवन वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको पूरा जो भी पार्लियामेंट में जो पेश किया जाता है वो सब कुछ आपको मिल जाएगा, वो पूरा PDF। बट वो बहुत बल्की होता है, तो बेटर कि आपको जब आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो यू विल हैव दिस थिंग इन माइंड कि ये वाला एक्ट न्यूज में था, जैसे अभी क्रिमिनल प्रोसीजर बिल वाला जो काफी न्यूज में था, तो वी ऑल नो। तो वहाँ पे PRS से जाके आप बस अपनी एक लिस्ट बना सकते हैं कि हाँ ये बिल्स, ये एक्ट्स, ये काफी इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद आप गूगल पे आके उस बिल को मतलब टाइप कीजिए, कि जैसे क्रिमिनल प्रोसीजर बिल है एंड UPSC, तो आपको इंस्टीट्यूट्स के नोट्स भी मिल जाएंगे, वो कंटेंट मिल जाएगा। या फिर आप यूट्यूब पे कीजिए तो यूट्यूब पे आपको वीडियोस मिल जाएगी करंट अफेयर्स वाली, वहां से आप सुन के एक बार अपना मतलब माइंड मेकअप हो जाता है कि ये चीज इट इज अबाउट दिस, इसको क्रिटिसाइज क्यों किया जा रहा है, इसके गवर्नमेंट इसके क्या एडवांटेजेस बता रही है, एंड देन थिंक कि इसमें क्या इम्प्रूवमेंट हो सकता है। तो जो वे फॉरवर्ड है वो हर क्वेश्चन के लिए, हर एक्ट के लिए आपके पास होना चाहिए। दिस इज अबाउट पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन। गवर्नेंस में अगेन आई थिंक थीम्स आर इनफ। आप गवर्नेंस में ई गवर्नेंस होगा, गुड गवर्नेंस होगा, फिर वही उनके एडवांटेजेस क्या हैं, उनके चैलेंजेस क्या हैं, कोई ऐसे मॉडल्स जो चल रहे हैं। तो नीति आयोग जो एक इंस्टीट्यूट है मतलब जो गवर्नमेंट का है, तो ये काफी ऐसे रिपोर्ट्स निकालता है नीति आयोग, एंड प्लस ये ऐसी केस स्टडीज आपको नीति आयोग की वेबसाइट पे मिल जाएगी, जो बेस्ट मॉडल्स होते हैं, बेस्ट केस स्टडीज होते हैं, वहां से आप देख सकते हैं कि किसी के गवर्नेंस के मॉडल्स अच्छे हैं। अब उसके अंदर हेल्थ का, एजुकेशन का, पुअर्स के लिए क्या है, मतलब बहुत सारी चीजें आपको मिल जाएगी, तो वहां से आप कुछ एग्जाम्पल्स ले सकते हैं। पर टॉपिक आप दो दो एग्जाम्पल ले लोगे तो दैट इज इनफ, उसको आप कोट कर सकते हो, फिर अगेन ये आपको बेटर मार्क्स फेच कर सकते हैं इससे आप। देन आप इंटरनेशनल रिलेशंस हैं, तो उसमें इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर मोस्टली करंट अफेयर्स बेस्ड होगा। आप बस आपका आप एक बेसिक बुक कोई भी देख लीजिए, आप किसी भी इंस्टीट्यूट का मटेरियल लीजिए इंटरनेशनल रिलेशंस का,
और एक मतलब बेसिक अंडरस्टैंडिंग लीजिए कि किस कंट्री के कैसे कैसे रिलेशंस हैं, किस कंट्री में कौन सी प्रॉब्लम ज्यादा चल रही है। जैसे चाइना में पॉपुलेशन की प्रॉब्लम है, वहाँ पे बहुत टायरनिकल रूल है। ऐसा अमेरिका में जैसे आप देखेंगे, यूएसए में तो अभी अबॉर्शन बिल का चल रहा था, ऐसे ही वहां पे रेसिज्म का बहुत है, ब्लैक वर्सेस व्हाइट का रहता है। और मतलब ये सारे इश्यूज आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। उसके बाद और इसमें करंट अफेयर्स से आप सीधा कर सकते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस में, और कुछ ऐसा कुछ खास बुक की जरूरत नहीं है। देन देयर इज सोशल जस्टिस। तो सोशल जस्टिस में मतलब सिलेबस काफी अच्छे से लिखा हुआ है, तो जो भी आपका है, जैसे विमेन है, चिल्ड्रन है, SHGs हैं, इनकी सबकी, जैसे SHG है तो उसकी डेफिनेशन आप देख लीजिए, कोई क्राइटेरिया तो नहीं है। और उसके बाद इनकी कुछ डेटा आप मतलब देख सकते हैं गूगल से, जैसे अगर विमेन का है, चिल्ड्रन का है, तो उनकी आप उनका लिटरेसी का देख सकते हैं, MMR, IMR, ऐसा डेटा आप NFHS जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है आप वहां से निकाल सकते हैं, सेंसस से ले सकते हैं। और मतलब आप किसी इंस्टीट्यूट के अगर मेंस, जैसे मेंस 365 ऐसा कोई मटेरियल है, तो वहां पे आपको डेटा इजीली एक साथ कंपाइल मिल जाएगा, वहां से आप डेटा ले सकते हैं और याद रख सकते हैं, नोट कर सकते हैं। तो ये आपका डेटा वाली चीज हो गई। देन नेक्स्ट चीज इज कि आपको सारे स्कीम्स पता होनी चाहिए, सारी स्कीम्स नहीं तो इम्पोर्टेंट जो एक फ्लैगशिप स्कीम्स होती है गवर्नमेंट की हर सेक्शन के लिए, वो आपको पता होनी चाहिए, चाहे वो माइनॉरिटीज के लिए है, SC ST PWD एल्डरली, जो भी अभी स्कीम चल रही है या फिर कोई पॉपुलर टर्म्स चल रहे हैं, तो वो सब आप नोट डाउन कर सकते हैं। और यहाँ पे भी आपको थीम्स देखने, और ये मॉडल लेस सेम ही रहता है आपके लिए, अगेन थीम्स देखकर, और आपको कुछ सेम सेम सा ही रहेगा इसमें। उसके बाद GS3 पे आते हैं, इट वॉज ऑल अबाउट GS2। GS3 के अंदर इकोनॉमी है। अब इकोनॉमी के लिए मैंने जैसे मृणाल सर के लेक्चर्स देखे थे और उन्हीं के नोट्स देखे थे, तो लाइक दिस आप भी किसी एक अच्छी बुक को देख सकते हैं। मतलब मुझे कोई एक बुक पर्टिकुलर ऐसा मतलब इतनी खास नहीं लगी कि यहाँ से तो मुझे करना ही है और दिस इज द बेस्ट बेस्ट थिंग। बस मैंने जो लेक्चर देखे और नोट्स देखे थे, वहीं से मैंने अपना पूरा बेसिक तो वहीं से किया था। उसके बाद करंट अफेयर्स से जो भी वैल्यू एडिशन होता है, तो वो करंट अफेयर्स से किया था, ये इकोनॉमी का था। उसके बाद आपका साइंस एंड टेक आता है और एनवायरनमेंट आता है। तो साइंस एंड टेक अगेन आप NCERTs कर सकते हैं। अभी जैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आई थिंक कि आपको साइंस एंड टेक के भी बेसिक NCERTs जो होती है 7th 8th क्लास की 9th क्लास की, तो वो आप देख सकते हैं। 10th की इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है, अगर देखना चाहे तो आप इसको सेलेक्टिवली देख सकते हैं। तो 7th 8th क्लास की NCERT तो आपके पास क्लियर होनी चाहिए, बिकॉज देर आर सम टर्म्स जो हमने कभी पढ़े थे, कॉन्सेप्ट्स थे, बट अब वो इतना क्लियर नहीं है। तो आप NCERTs के लिए जाइए। और करंट अफेयर्स सारा उसमें करंट अफेयर्स होता है। साइंस एंड टेक में जो भी आपके पास जो उसमें सिलेबस में दिया हुआ है, लाइक बायोटेक्नोलॉजी, नैनो टेक्नोलॉजी, तो उसपे एक एक शीट के आप नोट्स बना सकते हैं कि बायोटेक्नोलॉजी की डेफिनेशन ये है और इसके ये यूजेस हैं, जो यूजेस होते हैं कि एग्रीकल्चर में ये हो जाएगा, हेल्थ सेक्टर में ये हो जाएगा, तो अलग अलग सेक्टर्स में उनके एडवांटेजेस, उनके यूजेस देख सकते हैं, कुछ डिसएडवांटेजेस देख लीजिए। उसके बाद गवर्नमेंट के क्या इनिशिएटिव्स हैं टू प्रमोट दिस सेक्टर, क्या कोई इंस्टीट्यूशन बनाया गया है, जैसे आपने सुना होगा कि एक्सीलेंस सेंटर्स बनाए जा रहे हैं अभी, ऐसे ही अगर उनकी कोई रैंकिंग वगैरह है, ग्लोबल लेवल पे अगर कोई फ्रेमवर्क है जो इसके लिए है कि आपको मतलब इस चीज को हम प्रमोट कर रहे हैं या फिर कोई रूल्स है, तो वो चीज आप इससे कर सकते हैं। उसके बाद ये साइंस एंड टेक में मोस्टली करंट अफेयर्स बेस्ड ही होता है। उसके बाद आपके लिए एनवायरनमेंट आ जाएगा। तो एनवायरनमेंट में बायोलॉजी की जो NCERT है, 12th क्लास की NCERT के लास्ट 4 चैप्टर्स, वो दे आर डेडिकेटेड टू बायोडाइवर्सिटी। तो ये चैप्टर 13th 14th 15th एंड 16th है, तो ये तो आपको करने ही हैं इनको, बिल्कुल लाइक ये आपका बेसिक मटेरियल होना चाहिए। तो
उसको आप होल हार्टेडली मतलब रिलीजियसली आपको ये चीज करनी है. और देर इज अ बुक कॉल्ड शंकर आईएएस, तो आई थिंक दैट इज वेरी बल्की एंड रिडंडेंट. तो आप उसको उसके लिए आपको लाइन टू लाइन जाने की जरूरत नहीं है, बस सेलेक्टिवली देखो कि लास्ट लास्ट ईयर्स में क्या आ रहा है, लास्ट 4-5 साल में अगर उससे कुछ आ रहा है, कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं, तो जस्ट गो थ्रू देम पूरा. वो बल्कि बुक पूरी रिलीजियसली करने की जरूरत नहीं है. उसके बाद जो 12th क्लास की एनसीईआरटी है, वहाँ पे हम चैप्टर मैंने आपको जो बताया 13th to 16th करने, बट उसके साथ आप 11th 12th भी, 11 और 12th चैप्टर कर सकते हैं, वो बायोटेक्नोलॉजी के. उसके बाद 8th 9th 10th ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और जो कल्चर वगैरह होता है, तो इसको भी यू कैन गो थ्रू वंस, आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म वगैरह का क्या यूज है. बिकॉज ऐसे क्वेश्चंस प्री में आ रहे हैं, ये मैं आपको प्री के पर्सपेक्टिव से बता रही हूँ कि प्री में आपको आपके पास ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं. उसके बाद एनवायरनमेंट में भी करंट अफेयर्स का इम्पोर्टेंट रोल होता है, तो आपको करंट अफेयर्स से लिंक करना है. उसके बाद आपके पास आएगा इंटरनल सिक्योरिटी. इंटरनल सिक्योरिटी के लिए आप किसी भी इंस्टीट्यूट का मटेरियल देख सकते हैं और सिलेबस वाइज जाइए जो भी सिलेबस में दिया हुआ है, और एक एक टॉपिक से उसे लिंक कीजिए, और अपने एक टॉपिक पे आपके पास एक शीट के नोट्स होने चाहिए. और अगेन प्रीवियस ईयर पेपर्स इंपॉर्टेंट है, देखिए कि किस थीम पे क्वेश्चंस आ रहे हैं, और उसी थीम को पकड़ के आपको अपना कंटेंट प्रिपेयर करना है कि अगर मेरे पास ऐसा क्वेश्चन आता तो मैं क्या करूं. अभी जैसे साइबर अटैक्स हैं, हाइब्रिड वॉरफेयर है और बायो टेररिज्म है, ये इतने हॉट टॉपिक्स हैं, तो इन चीजों को तो आपको प्रिपेयर करना है. जबकि ये चीजें क्या है कि सिलेबस में इतना क्लियरली मेंशन नहीं है, लेकिन जो चीज न्यूज में चल रही है और इवन प्रीवियस ईयर पेपर से आपने रिवाइज किया है, तो उस चीज को करना ज्यादा जरूरी है. देन डिजास्टर मैनेजमेंट एक पार्ट है. डिजास्टर मैनेजमेंट के अंदर वही जो भी डिजास्टर्स का आपको एक तो सिलेबस में जो दिया हुआ है, और प्लस जो भी डिजास्टर से भी बहुत न्यूज में रहती है, जैसे फ्लड्स होते हैं, तो अब फ्लड्स ऐसा नहीं आता, अर्बन फ्लड्स आते हैं, फ्लैश फ्लड्स आते हैं, ऐसे ही लैंडस्लाइड्स हो गया, वॉल्केनिज्म हो गया. तो और जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि जियोग्राफी, डिजास्टर एंड एनवायरमेंट, इन तीनों चीजों को आपको क्लब करना है. तो आप किसी डिजास्टर के बारे में पढ़ रहे हैं, तो डिजास्टर का एक डेफिनेशन कि क्या होता है, देन सेकेंड डेटा कि ये इतना परसेंट एरिया, मतलब जैसे कि हमारा 12% एरिया इज प्रोन टू लैंडस्लाइड, या फॉरेस्ट फायर्स का कुछ है, तो इतना परसेंट फॉरेस्ट हमारा इट इज प्रोन टू फॉरेस्ट फायर्स, तो ऐसा बेसिक डेटा आपको रखना है. उसके बाद आपको इम्पैक्ट देखना है उसका, मतलब सॉरी डिजास्टर में आप जब जाएंगे तो आपको एनडीएमए की गाइडलाइंस देखनी है, किसको मिटिगेशन के लिए क्या इसके अंदर किया जा सकता है. तो ये मिटिगेशन प्रिपरेशन वाला जो फेज होता है वो आप वहां से कर सकते हैं, या आपका डिजास्टर का हो गया. बट अब इसे होलिस्टिकली प्रिपेयर करने के लिए आपको जियोग्राफी के साथ इसको कनेक्ट करना होगा. ज्योग्राफी के साथ आप इसको कैसे कनेक्ट करेंगे, आपको ये देखना है कि ये मतलब किन एरियाज में आ रहा है. पहले तो आप पूरा वर्ल्ड का वो देखिए कि अगर वॉल्केनोज है, जैसा लास्ट ईयर क्वेश्चन आया था कि लास्ट डिक्रीज के, तो आप ये देखिए कि कहाँ कहाँ आ रहा है, तो आप एक मैप पे उसको बना सकते हैं कि यहाँ यहाँ वॉल्केनोज से. देन लुक एट द सिमिलैरिटीज की इन्हीं एरियाज में ये ज्यादा, मतलब यहीं पे ज्यादा फ्रीक्वेंसी क्यों है, और कहीं पे डिफरेंसेस, जैसे लास्ट ईयर क्वेश्चन था कि व्हाट इज द डिफरेंस लैंडस्लाइड में, मतलब हिमालयाज की और वेस्टर्न घाट्स की. तो इन चीजों को आपको, ये जो है आपको प्रीवियस ईयर पेपर से ही पता लगेंगे कि यूपीएससी इस लाइन में भी जा रहा है. so, ये हमारा जियोग्राफी का पोर्शन हो गया. देन एनवायरनमेंट के पोर्शन में तो आपको देखना है कि इस डिजास्टर का व्हाट इज द इम्पैक्ट ऑन एनवायरनमेंट, इमीडिएट इमीडिएट एरिया पे क्या रहेगा, लॉन्ग टर्म में क्या रहेगा. बस ये दो तीन चीजें आपको प्रिपेयर करनी है. तो ऐसे आपका जो डिजास्टर मैनेजमेंट, एनवायरनमेंट और जियोग्राफी वो होलिस्टिकली प्रिपेयर हो गया. देन लेट्स मूव फॉरवर्ड टू GS4. इट इज एथिक्स, तो सेम पेपर है, मतलब ये GS4 में बाकी सब्जेक्ट्स इतने नहीं है. GS4 में आप जाएंगे तो एथिक्स का है. अब एथिक्स के लिए एक लेक्सिकॉन बुक बताई जाती है, मैंने नहीं पढ़ी है तो आई वोंट कमेंट, बिकॉज पर्सनली मुझे नहीं पता है उसका क्या है.
तो मैंने एक इंस्टीट्यूट का मटेरियल देखा था, जो येलो बुकलेट्स आती है मार्केट में मिलती है, वहां से। तो सिलेबस वाइज मैंने सब कुछ प्रिपेयर किया। उसमें सिलेबस है कि फैमिली वैल्यूज का, रूल ऑफ फैमिली हो गया, पेरेंट्स मतलब पेरेंट्स का, टीचर्स का, और ये जो एटीट्यूड है, इमोशनल इंटेलिजेंस है, तो इन सब की डेफिनेशंस। सबसे पहले एथिक्स में मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स आर डेफिनेशंस एंड एग्जांपल्स। तो डेफिनेशंस पढ़ ली मैंने, उसके बाद जो मुझे खुद मेरी पर्सनल लाइफ से भी हो सकते हैं, या एनेक्डोट्स थे। अब ये जो एनेक्डोट्स थे, ये पर्सनैलिटीज, फेमस पर्सनैलिटीज की लाइफ से होते हैं। अब इसके अंदर आप महात्मा गांधी का ले सकते हैं, विवेकानंदा है, एपीजे अब्दुल कलाम, जो मेरे फेवरेट हुआ करते थे। तो आपके जो भी, आपको मतलब एक पर्सनैलिटी होती है, हमारे हर किसी के रोल मॉडल्स होते हैं, तो वहां से आप उनकी लाइफ का वो देखिए, कि अगर आप देख सकते हैं कि मतलब देख क्या सकते हैं आप यूट्यूब पे, जैसे एपीजे अब्दुल कलाम डाल दो, उनकी बायोग्राफी हो गई, और सम अनहर्ड इंसिडेंट्स, तो इसमें आपको कई सारी ऐसे यूनिक एग्जाम्पल्स मिलते हैं कि इसमें ये था, इन्होंने ये किया। तो उनके जो भी आपको एग्जाम्पल्स मिले, इनके इंटेग्रिटी के, लीडरशिप के, वर्क कल्चर के, तो वो एग्जाम्पल्स आप वहां से निकाल सकते हैं। देन कम्स केस स्टडी। तो केस स्टडी भी काफी इंपॉर्टेंट है, उसकी आपको GS 4 का जो पेपर होता है, वो भी 250 मार्क्स का होता है। देर आर टोटल ऑफ 19 क्वेश्चंस, 19 में से आपको 6 केस स्टडीज मिलती है, और ईच केस स्टडी इज ऑफ 20 मार्क्स। सो ये जो भी केस स्टडीज हैं, इसका भी एक अपना फॉर्मेट होता है। यू विल गेट 4 पेजेस, अराउंड 4 पेजेस, और उस फॉर्मेट में आपको केस स्टडी को अटेम्प्ट करना होता है। तो केस स्टडी के लिए आपको वही प्रैक्टिस की जरूरत है, और प्लस यूपीएससी के प्रीवियस ईयर पेपर्स देखिए, और देखिए कि किन थीम्स पे केस स्टडी आती है। जैसे कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट पे हमेशा केस स्टडी आनी ही है, करप्शन पे आनी है, तो इन सब चीजों का आप एक बार देख लीजिए, और एथिकल कीवर्ड्स को ज्यादा यूज कीजिए। ऐसे पे हम आते हैं, तो ऐसे पे कुछ कोई सिलेबस नहीं डिफाइंड है। जो सिलेबस है, आप यू कैन नॉट डिवाइज एनीथिंग फ्रॉम दैट। तो आप वही प्रीवियस ईयर पेपर्स देखिए। अब आप देखेंगे तो ऐसे का ट्रेंड क्या चल रहा है अभी, उसके अंदर पहले जीएस से बहुत टॉपिक्स आते थे, लाइक पार्ट 1 पार्ट 2। ऐसे पेपर भी 250 मार्क्स का होता है, 125 ईच पेपर, ईच ऐसे। तो ये 2 ऐसे आपको लिखने होते हैं। पहले तो जीएस का एक ऐसे आना ही था, अब ऐसा नहीं है। लास्ट ईयर आपने देखा होगा तो फिलोसफिकल एसेज थे सारे, तो यू शुड बी वेरी वेल प्रिपेयर्ड फॉर फिलोसफिकल एसेज, बिकॉज जीएस में तो आपके पास सफिशियंट कंटेंट होता है, डेटा होता है। यू विल राइट एनीथिंग, यू विल राइट एटलीस्ट समथिंग, यू विल राइट, बिकॉज वीमेन एम्पावरमेंट पे आ गया, टेक्नोलॉजी पे आ गया, एनवायरमेंट पे आ गया, तो आपके पास बहुत सारा कंटेंट होता है। फिलोसफिकल एसेज को आपको टैकल करना अच्छे से आने चाहिए, उसके लिए आपकी अलग से जो क्लासेस चल रही है उसपे उसमें देखें आप। और एसेस के लिए अगेन प्रैक्टिस की बहुत जरूरत है, तो आई थिंक मिनिमम 10 एसेस यू शुड हैव रिटन बिफोर योर एक्चुअल एग्जाम। तो ऐसे में इम्पोर्टेंट चीजें यही होती हैं, इंट्रोडक्शन क्या है, आपका कंक्लूजन कैसा रहा है, कॉन्टेक्चुअल अंडरस्टैंडिंग आप कैसी है। फिलोसफिकल एसेस को डिकोड करना ही सबसे एक बहुत बड़ा टास्क है, तो उसको डिकोड करो आप कॉन्टेक्स्ट को, और वहां से आप 2-3 डायमेंशन और निकालो। जो डायमेंशन आपको सीधा दी हुई है वो देखो, उसका एक अपोजिंग व्यू दो आप। जैसे मतलब कहीं ये दिया है कि एक टॉपिक है कि एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज पॉइजनस, तो आप इस लाइन पे तो लिख रहे हो, आप इसको अपोज भी करो कि इट इज नॉट ट्रू एट एवरी टाइम। और उसके बाद आप कुछ एग्जाम्पल दो कि जैसे सेल्फलेसनेस है, जैसे मदर टेरेसी का आप एग्जाम्पल दे सकते हैं, सेल्फलेसनेस में उन्होंने मतलब लोगों को कितना हेल्प किया, जो उस टाइम लेप्रोसी के मरीज होते थे उनको भी, उनकी ट्रीटमेंट में उनके साथ रही, और देन शी डाइड इन द प्रोसेस। तो जो सेल्फलेसनेस होती है उसका मतलब ये पॉइजनस नहीं है किसी के लिए, इट विल बेनिफिट होल ऑफ सोसाइटी। और उसके बाद आपको सोल्यूशन अगर कहीं दे सकते हो आपके, हाउ टू इनकल्केट वैल्यूज, या वीमेन एम्पावरमेंट में, लिटरेसी पे है, तो सोल्यूशन आप ऐड कर दीजिए, एंड देन कंक्लूजन। तो इन्हीं कुछ चीजों पे, और आपका फ्लो कैसा है ऐसे का, इस पर डिपेंड करता है कि आपको ऐसे में कितने मार्क्स मिलेंगे। तो इट वॉज ऑल अबाउट ऐसे। देन माई ऑप्शनल इज सोशियोलॉजी। वैसे मैं सोशियोलॉजी ऑप्शनल पे एक अलग से सेशन लूंगी, लेकिन अभी बुक लिस्ट मैं ब्रीफली बता देती हूँ। सोशियोलॉजी के पेपर 1 के लिए मैंने पहले सबसे पहले तो मैंने एनसीईआरटी की थी दोनों पेपर्स के लिए। उसके बाद पेपर 1 के लिए मैंने एक इंस्टीट्यूट से के नोट्स मुझे मिल गए थे, तो मैंने वो नोट्स देखे थे। और एक तुषारांशु सर हैं जो सेलेक्टेड हैं ऑलरेडी, तो
उनके नोट्स आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे, उनके नोट्स मैंने रेफर किए थे। एक रिट्जर बुक होती है, रिट्जर की जो बुक है वो मैंने थिंकर्स के लिए फॉलो की थी, और हरलमस की बुक होती है। हरलमस वाली जो बुक थी वो मैंने पूरी नहीं पढ़ी थी, कुछ मैंने ओनली 2-3 चैप्टर्स के लिए मैं वो कर पाई थी। उसको आपको एक सेलेक्टिव रीडिंग देनी है, प्लस इग्नू का मटेरियल होता है, इग्नू के एमए के मटेरियल के यू कैन गो थ्रू दैट। मैंने नहीं कर पाई थी, मैंने नहीं किया था, बट यूजुअली पीपल से कि वो काफी अच्छा मटेरियल है, तो आप इग्नू का भी मटेरियल देख सकते हैं सोशियो के लिए। देन पेपर टू के लिए नितिन सांगवान सर की बुक है, वो एक बेसिक मतलब काफी आप कह सकते हैं कि वो उन्होंने बहुत कंसाइज कर रखा है सोशियो का जो सिलेबस पूरा है, तो उस बुक से मैंने पेपर टू का किया था, एंड दैट वाज माय बेसिक मटेरियल। और उसके ऊपर जो था वैल्यू एडिशन किया था मैंने, तो अब वही कि जो कुछ इंस्टीट्यूट ऐसा निकालते हैं कि टॉप 100 करंट अफेयर्स, और टेलीग्राम चैनल्स होते हैं जिसमें सोशियोलॉजिकल एनालिसिस था, और जो भी करंट अफेयर्स मैं देख रही थी, जो न्यूज़पेपर हो और जो भी मेरा जीएस का डेटा था वो मैंने उसमें ऐड किया था। तो ऑल दीज थिंग्स आई यूज्ड इन माय सोशियो पेपर, तो यही मेरा पूरा वो था कि सोशो का रहेगा। तो दिस वाज माय होल बुक लिस्ट। नाउ अगेन लेट अस टेक अप द क्वेश्चंस, और अकॉर्डिंगली मतलब एक एक चीज को हम एड्रेस करते जाएंगे कि नोट मेकिंग का क्या है, एनसीईआरटी का क्या है। ओके ओके सो अवतार गिल का क्वेश्चन है, हाउ टू रिवाइज मोर एंड मोर टाइम्स, समटाइम्स इट फील्स बोरिंग। ऑफकोर्स रिविजन में यही होता है कि बोरिंग तो होता ही है, लेकिन वही है कि अगर आप रिविजन नहीं करेंगे तो आपने जो पढ़ा है वो आपके लिए कोई बेनिफिशियल होगा नहीं। रिविजन नहीं करेंगे तो एवरी टाइम यू रीड इट आपको बहुत फ्रेश फील होगा और कुछ माइंड में जाएगा नहीं। तो रिविजन ज्यादा टाइम कैसे करें, मेरी एक स्ट्रेटेजी थी कि जब भी मैंने सिलेबस जैसे मैंने कम्प्लीट किया है उसके बाद मैं प्री वाले कुछ मॉक्स लगाती थी एंड देन अगेन मैं रिवाइज करती थी। जो मेरा फर्स्ट रीडिंग होती थी, जो सेकंड रीडिंग होती थी, उसमें मैं गैप नहीं देती थी, एक दिन के गैप में मैं उसको वापस रिवाइज कर लेती थी, तो इट वुड लाइक जो कॉन्सेप्ट थे वो बहुत क्लियर हो जाते थे मेरे माइंड में। और उसके बाद 1 महीने के गैप के बाद मैं उसको थर्ड रिविजन जो उसका सॉरी सेकेंड रिविजन जो होता था वो करती थी। तो ऐसे आप पहले 1-2 दिन के गैप में रिवाइज कर लो, देन 1 महीने में कर सकते हो, उसके बाद 3 महीने में कर सकते हो। और रिवीजन के साथ साथ आप ये कर लो कि अंडरलाइन कर लो, उसे हाईलाइट कर लो, शॉर्ट नोट्स बना लो, ताकि आपको जो रिवीजन में टाइम बहुत कम से कम लगे। और एंड इट एक्चुअली हैपेंस, जैसे एग्जांपल से कि इकोनॉमी है, हम अभी कवर करते हैं 1 मंथ 1.5 मंथ में, और जब एग्जाम होता है तो हम उसको हाफ डे में पूरा रिवाइज कर लेते हैं। तो रिवीजन की यही पावर है, आप जितना ज्यादा रिवाइज करेंगे उतना आपको बाद में कम से कम टाइम लगेगा। नवीन मीनस आस्किंग ऑप्शनल की कोचिंग कहाँ से ली, तो मैंने ऑप्शनल की कोचिंग कहीं से नहीं ली थी, मेरे पास इतना सफिशिएंट टाइम नहीं था, तो आई प्रिपेयर्ड ऑन माय ओन। ओके अभिषेक का क्वेश्चन है, इज इट नेसेसरी टू रीड ऑल एनसीईआरटीज फ्रॉम 6th to 12th? इट इज नॉट नेसेसरी नवीन, क्योंकि सॉरी अभिषेक, इट इज नॉट नेसेसरी बिकॉज जैसे इकोनॉमी का है तो मैंने एनसीईआरटी इकोनॉमी के लिए नहीं की थी, ऐसे ही 6th to 12th करने की जरूरत नहीं है, डिपेंड्स कि आप कितने स्ट्रॉन्ग हैं। जैसे मेरा हिस्ट्री इतना अच्छा नहीं था, तो हिस्ट्री में मैंने 6th क्लास से पढ़ी थी, लेकिन पॉलिटी में आई हैड कॉन्फिडेंस, तो वो बस मैंने 9th 10th का है देख 9th 10th से स्टार्ट करती थी। तो जिनमें आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस है वो 9th क्लास से आप स्टार्ट कर सकते हो, और जिसमें नहीं है उसे 6th क्लास से आप कर सकते हो। और जैसे मैंने इकोनॉमी की नहीं की थी, तो मैं ये भी नहीं कहूंगी कि बहुत इम्पोर्टेंट है कि सारी एनसीईआरटी भी आपको करनी है। लुक एट द डिमांड कि आपको कितनी जरूरत है और दी पेपर को कितनी जरूरत है, तो वही आप प्रीवियस ईयर पेपर से ये चीज पता कर पाएंगे कि हमें कहाँ से कितना पढ़ना है। अभिषेक आई हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट सीसेट, तो जब सेशन एक बार खत्म हो जाए तो आप स्टार्टिंग वाला बैक में जाके देख लीजिएगा।
शैलेश, ये एक डिबेट है कि केवल आईएएस आईपीएस की जरूरत नहीं है, बाकी सबकी जरूरत है। किसी भी कंट्री में हर पोस्ट की, मतलब जब हम ये कहते हैं कि किसी काम को कम छोटा नहीं समझना चाहिए, क्योंकि हर किसी का एक इम्पोर्टेंट रोल है सोसाइटी में, तो सब कुछ इंटरलिंक्ड है। जरूरी नहीं है कि आईएएस आईपीएस ही सबसे इम्पोर्टेंट है, ऐसा कुछ भी नहीं है। डॉक्टर्स, लॉयर्स, इंजीनियर्स, हर किसी से ही सोसाइटी और कंट्री फंक्शन कर रही है, तो ऐसा किसी ने नहीं कहा है कि यही सबसे इम्पोर्टेंट है। इट इज जस्ट अबाउट योर एम कि आप लाइफ में क्या करना चाहते हैं। अगर आपको आईएएस बनना है, आप आईएएस बन सकते हैं। आपको डॉक्टर बनना है, आपको डॉक्टर, आप डॉक्टर बन सकते हैं। हर प्रोफेशन की बहुत इज्जत है। मनी कांता इज आस्किंग कि उन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन कर ली है, ही इज वर्किंग, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड है, और अब वो प्रिपेयर करना स्टार्ट करेंगे, तो 23 के लिए प्लान करना सही है क्या? सी, पर्सनली इफ आई वुड बी इन योर प्लेस, तो 23 के लिए तो नहीं, आप 24 के लिए प्लान कीजिए, बिकॉज यूपीएससी में 6 अटेम्प्ट होते हैं ओनली, तो आपको अपने जो अटेम्प्ट है वो भी बहुत वाइजली देने चाहिए। तो अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आई थिंक आपको 24 के लिए प्रिपेयर करना चाहिए, और स्क्रैच से आप करना चाहते हैं तो वही है, आपको एनसीईआरटी करनी है, और सब्जेक्ट वाइज आप प्लान कीजिए इस चीज को, और अपने टाइम को भी देखिए कि आप कितना टाइम बचा सकते हैं। 4 से 5 घंटे तो आई थिंक मिनिमम आपको देने ही चाहिए। ओके, सो वन पर्सन इज आस्किंग कि एक डेली बेसिस पे हमें कैसे पढ़ना चाहिए, कौन सा सब्जेक्ट कितना दिन में, मतलब कितनी बार, और सेशन क्या, टाइमिंग क्या होना चाहिए। तो आई थिंक कि आप 2-2 घंटे के सेशन ले सकते हैं, आपको ब्रेक की जरूरत है बीच में, तो मिनिमम आधा घंटा तो आप ब्रेक लीजिए। और मतलब ऐसा कुछ आइडियल टाइम तो होता नहीं कि आपको इतनी देर पढ़ना ही है। मेरा यूजुअली ये रहता था कि 7 से 8 घंटे नॉर्मली, और एग्जाम के पास 9 से 10 घंटे, 11 घंटे भी एग्जाम के टाइम पे पहुंच जाता है। तो आपको बस इसी चीज पे, एक तो ये डिपेंड करता है कि आपको कितना सिलेबस कवर करना है, आप कौन से ईयर के लिए प्लान कर रहे हैं, उस हिसाब से आप ये कर सकते हैं, मतलब 2-2 आवर्स वाले आप सेशंस ले सकते हैं। इसके अंदर यही है कि देन डिपेंड्स कि आप अर्ली मॉर्निंग बर्ड है नहीं है। अगर आप उस टाइम पे उठ जाते हैं तो आप 8 to 10 का फर्स्ट सेशन रख सकते हैं, देन 10:30 to 12:30 का रख सकते हैं, देन आपका रेस्ट टाइम हो जाएगा, उसके बाद 2-2 घंटे का हो जाएगा। वन मोर क्वेश्चन जो कई कैंडिडेट्स के माइंड में होता है कि हम एक बार में एक ही सब्जेक्ट पढ़ें या फिर मल्टीपल सब्जेक्ट, की एक दिन में आप फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, देन सेकंड फर्स्ट सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं 1 घंटे में, देन सेकंड सब्जेक्ट, देन सेकंड आवर। तो मेरा पर्सनल ये था कि मैं एक बार में मतलब फिर मैं जस्टिस नहीं कर पाती थी अगर मैं सारे सब्जेक्ट्स को एक साथ लेती थी, तो मैं यूजुअली यही करती थी कि एक बार में एक ही सब्जेक्ट कर रही हूँ, लाइक एक महीने में कि इस मंथ में ओनली इकोनॉमी करनी है तो ओनली इकोनॉमी कर रही हूँ, साथ में करंट अफेयर्स का चल रहा है। बट अगर आपको किसी को ये होता है कि आपको मतलब एग्जॉस्ट हो जाते हैं, बोर हो जाते हैं उसी सेम सब्जेक्ट से, सेचुरेशन हो जाता है, तो यू कैन कीप 2 सब्जेक्ट्स पर डे, कि मतलब मुझे फर्स्ट हाफ में इकोनॉमी करनी है, सेकेंड हाफ में एनवायरनमेंट करना है, तो इससे आप थोड़ा रिफ्रेश हो जाएंगे। तो आप 2 सब्जेक्ट्स तक रख सकते हैं, उससे ऊपर तो आई वोंट रिकमेंड कि एक ही दिन में इतने कितने सब्जेक्ट्स करने चाहिए। अंकिता, आई एम इन 12th, हाउ टू प्रिपेयर, तो आई थिंक आई हैव आंसर्ड योर क्वेश्चन कि आप 12th में हैं तो अपनी स्टडीज पे अपनी फोकस कीजिए। आपका जो बेसिक नॉलेज, भाई बेसिक्स आपके जो बनते हैं ना, वो 11th 12th में ही बनते हैं, तो फोकस ऑन दैट, और साथ में आप न्यूज़पेपर रीडिंग वाली हैबिट डाल सकते हैं। तो वन स्टूडेंट इज आस्किंग कि ही इज इन 12th क्लास और प्रेशर बहुत है, तो प्लीज टाइम टेबल बता दो। देखिए, यूपीएससी के लिए अभी आपको तैयारी करने की जरूरत नहीं है, आप जहाँ भी हैं, जो भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं उसी पे आपको पूरा फोकस रखना चाहिए, और आपके जो भी बोर्ड एग्जाम्स के आपकी नीड्स है उसके अकॉर्डिंग कीजिए।
एंड इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर नीट जेई तो उसके लिए आप अपना सिलेबस उस अकॉर्डिंग, मतलब अपना टाइम टेबल आप उस अकॉर्डिंग बना सकते हैं। मैं आपको नहीं रिकमेंड करूंगी कि आप अभी से यूपीएससी का सिलेबस उठाएं और फिर यही सारे स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ें। अभी आप अपने बेसिक्स पे और जहाँ आप हैं जिस क्लास में हैं वहाँ पे अच्छे मार्क्स स्कोर करने की कोशिश कर सकते हैं, और न्यूज़पेपर रीडिंग तो आप कोर्स कर ही सकते हैं। अमोल का क्वेश्चन है कि हाउ शुड आई स्ट्रेटेजाइज होल सिलेबस। देखिए सिलेबस आपके पास आप प्रिंट आउट निकलवा लीजिए, उसके बाद आप देखिए कि आई हैव टू प्रिपेयर दिस विद इन 6 मंथ्स और 8 मंथ्स। उसके बाद आपका जैसा 8 मंथ्स का आपने डन कर लिया है तो उस 8 मंथ्स को आप डिवाइड कीजिए कि इकोनॉमी मेरा 1 मंथ का है, देन मेरा पॉलिटी 1 मंथ, पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन साथ में हो जाना चाहिए, उसके साथ मेरा एनवायरमेंट हो जाना चाहिए, देन साइंस एंड टेक। तो ऐसे करके आपका पूरा वो होना चाहिए जिसके अंदर आप ये भी मेंशन करो कि आपको बीच में टेस्ट लेने ही नहीं लेने। जैसे आप एमसीक्यूज वाले टेस्ट तो कर ही सकते हो कि आपने सिलेबस कंप्लीट किया है, फर्स्ट रीडिंग हुई है और उसके बाद आप टेस्ट दे रहे हो और देख रहे हो अपनी परफॉर्मेंस क्या है। सेम आप रिविजन के लिए कर सकते हो कि मुझे रिवाइज करना है पर हर महीने के बाद मेरा ये रिवाइज होना चाहिए, मुझे इतने टेस्ट देने हैं। तो ये सारी प्रिपरेशन आपको ऐसे अपना टाइम वो देखना चाहिए। जैसे प्रीलिम्स इस बार मई में शायद रहेगा, मई जून, तो उसको आप देखिए कि आपको मुझे प्री से 3 महीने पहले तक अपना सिलेबस कंप्लीट कर लेना है। उसके बाद रिवीजन के लिए मेरे पास इतना टाइम होना चाहिए, मुझे इतने टेस्ट देने हैं, इस दिन को ये टेस्ट देना है, ये सब आप स्ट्रेटेजाइज कर सकते हैं। तो आप अपना एक 1 ईयर का एक वेग सा वो बना सकते हैं कि मेरा 1 महीने में ये हो जाएगा। उसके बाद हम मंथली बना सकते हैं कि मंथली मेरा 15 डेज में ये हो रहा है या 15 डेज में ये हो रहा है, और फिर वीकली भी आप बना सकते हैं कि इस वीक में मेरे ये यूनिट्स कंप्लीट हो जाने चाहिए, देन डेली का तो आप बनाएंगे बना ही सकते हैं, तो वीकली में काउंट हो जाएगा। वन कैंडिडेट इज आस्किंग कि उनका फर्स्ट अटेम्प्ट है ज्योग्राफी ऑप्शनल से हो जाएगा क्या 2025 में। फिर कोई सर्टेनिटी नहीं होती है कि आप कब स्टार्ट कर रहे हैं और आपका ऑप्शनल क्या है। आप अगर सिंसियरली प्रिपेयर करते हैं, एक स्ट्रेटेजी बना के प्रिपेयर करते हैं जिसके अंदर सब कुछ कवर हो जाए, तो ऑफकोर्स फर्स्ट अटेम्प्ट में आपका हो जाएगा। ओके, डिफेंस तो था, यही जो आप पूछ रहे हैं कि कितना टाइम आपको प्रिपेयर डिवोट करना चाहिए, तो आई थिंक 7 से 8 घंटे आर इनफ। अगर आप पर डे कर रहे हो तो 7 to 8 hours इनफ। विच ऑप्शनल इज बेस्ट, इसका देखिए कोई आंसर नहीं है, कोई ऑप्शनल बेस्ट नहीं है। हर ऑप्शनल के बच्चे कुछ टॉपर्स भी निकल जाएंगे और कई एग्जाम्स नहीं निकाल रहे हैं। इवन इस बार आप देखेंगे तो किसी ऑप्शन में फॉर एग्जाम्पल जियोग्राफी है तो AIR 12 निशाद शेखर, ही गॉट मोर देन 300 मार्क्स। देन आई हैव अ फ्रेंड, ही गॉट मोर अराउंड 150 मार्क्स। तो ऑप्शनल कोई बेस्ट नहीं होता है, आप उसको कैसे पढ़ रहे हैं, आप उसको ऐसे लिख कर आ रहे हैं, इस पे डिपेंड करता है कि ऑप्शन में आपको कितना मार्क्स आएंगे। तो कोई ऑप्शनल बेस्ट नहीं होता है, बस आप ये देखिए कि आपका अगर थोड़ा बैकग्राउंड हो तो अच्छा है, आप इंटरेस्ट हो तो बहुत अच्छा है, गाइडेंस और मटेरियल आपको मिल रहा है, तो ये सारी बहुत सारी चीजें आपको हेल्प कर सकती है टू मेक योर ऑप्शनल बेस्ट। अमनप्रीत, विच सब्जेक्ट्स आई हैव टू चूज इन बीए। देखिए अगर आप बीए प्रोग्राम कर रहे हैं 12th के बाद, तो बीए के लिए आप मतलब कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जैसे पॉलिटी है, इकोनॉमी है, ज्योग्राफी है, ये आपको यूपीएससी के सिलेबस में आपको ओवरलैप होगा। तो अगर आप आपको इनमें इंटरेस्ट है और आप ले सकते हैं, अवेलेबल है, तो आप इन सब्जेक्ट्स के लिए जा सकते हैं जो कि यूपीएससी के साथ आपका ओवरलैप करेंगे एंड इट विल हेल्प यू। वॉट इज मेन सब्जेक्ट फॉर आर्ट्स स्टूडेंट? देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है, इसमें ह्यूमैनिटीज साइंस सब्जेक्ट आप किसी भी फील्ड से हैं, हर स्टूडेंट का सिलेबस सेम ही रहता है, ऑप्शनल आप खुद डिसाइड करते हैं, तो ऐसा कोई मेन सब्जेक्ट इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है।
ओके, चंचल का क्वेश्चन है, हाउ टू प्रिपेयर नोट्स फ्रॉम एनसीईआरटीज। देखिए, एनसीईआरटीज बेसिकली मतलब ये डिपेंड करता है कि आप एक नोट्स बनाने वाली पर्सन है भी या नहीं है। मैं नहीं हूँ, तो आप उसमें ये कर सकते हैं, अगर आपको एनसीईआरटी से नोट बनाने हैं तो फर्स्ट रीडिंग में तो आप नहीं बनाए, सेकंड रीडिंग के बाद आप नोट्स बना सकते हैं। और आप ये भी कर सकते हैं कि आप अपने कंसाइज कर लीजिए चीज को, तो वो आप मतलब अंडरलाइनिंग कर लीजिए, हाईलाइटिंग कर लीजिए, और आपको ऐसा लग रहा है कि रिपीटेड चीज है, तो आप एक एनसीईआरटी को अपना बेसिक मान सकते हैं कि 11th क्लास की एनसीईआरटी तो मुझे पढ़नी है, तो उसमें आप जो भी आपको 8th 9th 10th में कुछ एडिशनल मिल रहा है तो आप वो उसी बुक में ही लिख लीजिए। और अगर आपको नोट्स बनाने हैं तो प्लीज गो सिलेबस वाइज, जो भी सिलेबस में जो टॉपिक्स हैं तो उसके अकॉर्डिंग चाहिए। देखिए, डेली टाइम टेबल का जो मैंने बताया वही है, आप अपना 8 आवर्स या 10 आवर्स का रख सकते हैं, 2 2 घंटे के सेशंस रख सकते हैं, उसके अंदर आप अपना सिलेबस का वो देख लीजिए। लाइक आपको इकोनॉमी कंप्लीट करना है कि मुझे एक सेशन में इतने टॉपिक्स कंप्लीट करने हैं, दूसरा सेशन मेरा करंट अफेयर्स का रहेगा, उसमें ही न्यूज़पेपर रीडिंग होगी, थर्ड सेशन मेरा आंसर राइटिंग का या फिर एमसीक्यूज करने का रहेगा, फोर्थ मेरा इस सब्जेक्ट का रहेगा, फिफ्थ रिविजन का रहेगा। तो इस टाइप से आप अपना डेली टाइम टेबल ऐसा आप बना सकते हैं, और ये आपके हैबिट्स के अकॉर्डिंग होना चाहिए कि आपका उठने का टाइम क्या है, आपका सोने का टाइम क्या है, खाने का क्या है, और प्रॉपर रेस्ट भी आपके टाइम टेबल में इंक्लूडेड होना चाहिए। रेस्ट भी काफी इंपॉर्टेंट है जितना पढ़ना इम्पोर्टेंट है। ओके, सो देयर इज वन क्वेश्चन कि लैंग्वेज कौन सी बेस्ट है, हिंदी और इंग्लिश। मतलब किसी को देखा कि उन्हें लगता है कि दोनों अच्छा है नॉलेज लिखने और पढ़ने में, तो हिंदी और इंग्लिश आप दोनों का देख सकते हैं। इसमें ये है, ऐसा एक मतलब मिथ कह सकते हैं ऐसे कि हिंदी में आपके मार्क्स नहीं आते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है कि हिंदी मीडियम वालों को मार्क्स नहीं आएंगे। देखिए, मटेरियल तो उतना ही अवेलेबल है, बस ये डिपेंड करता है कि आप आंसर कैसा लिख कर आते हैं। आपका एक प्रॉपर स्ट्रक्चर मेंटेन होना चाहिए उसमें, कि इंट्रो है, बॉडी है, कंक्लूजन है, आप पॉइंट्स लिख कर आ रहे हैं, आप डेटा ऐड करके आ रहे हैं, तो लैंग्वेज का कोई बैरियर नहीं है। बस आई वुड से कि अगर आपने स्कूल और कॉलेज जिस लैंग्वेज से किया है तो आप उसी में अगर कंटिन्यू करेंगे तो आपको ज्यादा कंफर्टेबल रहेगा, ज्यादा इजी लगेगा वो। ओके, परवीन है लास्ट की, कोई ऐसा मतलब मैथ्स के कोई क्वेश्चन होते हैं इंटरव्यू में। फिर इंटरव्यू में कुछ फिक्स नहीं होता है कि आपका इस चीज से क्वेश्चन आना है, अगर आपने मैथ्स में ग्रेजुएशन की है तो दे माइट आस्क सम क्वेश्चन फ्रॉम मैथ्स। आपका मैथ्स ऑप्शनल है तो मैथ्स में क्वेश्चन पूछेंगे वो। आपका कोई बैकग्राउंड नहीं है, लाइक मेरा कोई बैकग्राउंड नहीं था, तो मुझसे कोई क्वेश्चन नहीं किया गया था मैथ्स में। ओके, सो 1% इज आस्क्ड हैज आस्क्ड कि यूट्यूब चैनल्स जो कि बहुत हेल्पफुल होंगे प्रिपरेशन में। देखिए, मैंने भी कम से कम अराउंड 9 10 चैनल्स कर रखे थे फॉलो व्हेन आई वाज प्रिपेयरिंग, तो इट वाज कोविड टाइम, फिजिकल क्लासेस कुछ नहीं था, ऑनलाइन और यूट्यूब ये सभी था। कुछ ऐसे चैनल्स हैं जो आपको यूपीएससी जर्नी में हेल्प कर सकते हैं, जैसे कि आपको एक स्लीपी क्लासेस का चैनल मिल जाएगा जिसपे करंट अफेयर्स का आता है, ऐसे राज मल्होत्रा आईएएस का जो है तो उसमें वही डेली का आपको न्यूज़पेपर एनालिसिस मिल जाएगा, और फिर वीकली मंथली करंट अफेयर्स का मिल जाएगा। देन स्टडी आईक्यू एक चैनल है, इस चैनल पे आपको जो भी सारे करंट टॉपिक्स होते हैं उसका 10 मिनट्स में आपको वीडियो मिल जाएगा। ऐसे ही एक दृष्टि आईएएस इंग्लिश करके था जो मैं देखती थी, तो मैप्स वगैरह जो भी न्यूज में आता है
मतलब वो मैप इन न्यूज और जो करंट अफेयर्स, मतलब इन सब चीजों के लिए वो होता था। एक ऐसा ही हर्षित द्विवेदी एजुकेशन है जो, तो उन उस चैनल पे भी आपको कई इम्पोर्टेंट चीजें मिल जाएगी। और बाकी आप एक अर्थ, मतलब ऐसे डिस्कवरी प्लेनेट अर्थ ऐसे कुछ चैनल्स हैं तो वो आप देख सकते हैं। उससे आपको इंटरेस्टिंग ही लगेगा, थोड़ा आउट ऑफ द सिलेबस होगा, लेकिन आई थिंक इट विल बी यूजफुल इन योर प्रीलिम्स एग्जाम। तो उसके बाद एक वियोन न्यूज करके है, WION न्यूज। इसमें आपको इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड अच्छी अच्छी इंफॉर्मेशन मिलेगी। और इसमें मतलब अदर चीजों पे भी बात होती है, लाइक मेंटल हेल्थ वाला है, फूड हैबिट्स का है, इंटरनेट का है, एडिक्शन है फोन्स का, तो ये भी काफी यूजफुल है यूट्यूब चैनल। ऐसे ही आपका संसद टीवी है, पहले कुछ और नाम होता था, आप संसद, पहले राज्यसभा टीवी होता था, आप संसद टीवी हो गया। तो इस पे काफी फ्रूटफुल डिबेट्स होता है। इसमें 75 ईयर्स वाले कुछ 75 लॉज का ऐसा था, तो ये भी मतलब काफी इंफॉर्मेटिव चैनल है। साइंस के बारे में इसमें आता है, तो ऐसे कई सारे यूट्यूब चैनल्स हैं जो आपको काफी हेल्पफुल हो सकते हैं। वन कैंडिडेट इज आस्किंग कि विच पेन डिड यू यूज, बॉल था, जेल था, कैसा था, कौन सा बेटर रहेगा? क्योंकि मैंने तो बॉल पेन ही यूज किया था, शायद वो फ्लेयर के जो पेन आते हैं वो यूज किए थे, और हाउजर के या फ्लेयर के जो टिकटॉक वाले होते हैं, मैं उसमें ज्यादा कंफर्टेबल थी। नाउ इट डिपेंड्स अपॉन योर कंफर्टेबिलिटी और वही कि ग्रिप आपको कैसी लग रही है उसकी। तो मुझे जो ये सेलो पेन और जो वो आते हैं जो कैप वाले पेन आते हैं 5 रुपीज वाले, उस पे मेरी ग्रिप अच्छी नहीं बनती थी, तो आई डिड नॉट यूज। सेकंड है बॉल यूज करना है, जेल यूज करना है, डजेंट मैटर आपको, जिसमें स्पीड आपकी अच्छी आ रही है। अगर आपको लग रहा है हैंड राइटिंग अच्छी आ रही है, तो जब मतलब जिसकी हैंड राइटिंग थोड़ी खराब होती है तो आई थिंक उनको जेल पेन रेकमेंड किया जाता है, तो आप जेल पेन यूज कर सकते हैं। बस आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए, यू शुड बी कंफर्टेबल। और जो भी पेन आप यूज करने वाले हो अपने मेंस एक्चुअल एग्जाम में, वो आप अभी से यूज करना शुरू कर दो। आपके जितने भी टेस्ट आपको फुल लेंथ देने हैं, वो सारे आपको उसी ही पेन, सेम पेन से दीजिए, ताकि आपको ग्रिप आपकी अच्छी बनी रहे। ओके, सो वन गर्ल रेणुका, शी इज आस्किंग कि मैंने सोशियोलॉजी क्यों लिया इंस्टेड ऑफ एंथ्रो, इज बिकॉज ये रिलेटेड है थोड़ा बॉटनी से। तो इसके दो है कि अगर मैं बॉटनी छोड़ के जा रही थी, लाइक आई वाज नॉट वेरी कंफर्टेबल, प्लस मुझे इतना इंटरेस्ट भी नहीं रहा था बॉटनी में, और एंथ्रो भी थोड़ा उसी लाइन पे है, तो मुझे काफी इंटरेस्टिंग तो नहीं लग रहा था। सोशल बहुत न्यू था, टू इंटरेस्टिंग था। सेकेंड सब्जेक्ट के सिलेबस की वजह से, कि सोशल का सिलेबस काफी कम है और वो ओवरलैपिंग भी है विद जीएस, तो ये मेरे कुछ फैक्टर्स थे कि मैंने सोशो को कंसिडर किया। अर्जुन सिंह इज आस्किंग कि एग्रीकल्चर ऑप्शनल को लेना चाहिए क्या उन्हें? देखिए आप सिलेबस देख लीजिए आप एक बार, एग्रीकल्चर इतना टेक्निकल नहीं है, जो आप जीएस में पढ़ते हो उससे भी काफी ओवरलैपिंग रहेगा। तो अगर आपका सिलेबस और प्रीवियस से पेपर देखकर यू आर फीलिंग कि हम हाँ हो जाएगा, तो वहां से आप देख सकते हैं। ओके, नवीन इज आस्किंग कि ऑप्शनल को कितने टाइम में कवर किया था? मैंने अपने ऑप्शनल को 3 मंथ्स तो बहुत अच्छे से दिए थे, और उसके बाद मैंने 1 मंथ तक आधा ऑप्शनल आधा दूसरा पेपर दिया था। और फिर जो प्री के बाद वाला पार्ट होता है, तो वहाँ पे आंसर राइटिंग थी, तो आई कैन से कि अराउंड 4.5 मंथ तो मैंने डेडिकेटेडली दिए हैं ऑप्शनल पेपर को। बेस्ट बीए सब्जेक्ट फॉर ऑप्शनल, इफ यू आर कंफर्टेबल विद ऑल, तो अगेन से अपने बीए के सिलेबस से जज मत कीजिए, जीएस के सिलेबस से भी जज मत कीजिए ऑप्शनल को। ऑप्शनल का सिलेबस देखिए, उसके पेपर्स देखिए, देन इफ यू आर कंफर्टेबल तो गो फॉर इट। इस फिलोसफी ऑप्शनल गुड फॉर यूपीएससी, देखिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं एंड यू आर कॉन्फिडेंट अबाउट दिस, तो आप फिलोसफी के लिए जा सकते हैं।
अभी का जो ट्रेंड है, जो मैंने अपने बैचमेट्स से सुना है या किसी से, तो फिलोसफी ऑप्शन इतना स्कोरिंग नहीं रहा है। तो जस्ट एक बार आप देख लीजिए कि तो प्रीवियसली भी क्या ट्रेंड रहा है उसका, मार्क्स वगैरह का। और अगर आप कॉन्फिडेंट हैं कि आपको फिलोसफी लेना है, तो फिलोसफी भी आप ले सकते हैं। कोई ऑप्शन अच्छा या बुरा नहीं होता, आप उसमें कैसा परफॉर्म करते हैं डिपेंड्स। ओके, तो दीपिका कुमारी का एक क्वेश्चन है कि वो फाइनल ईयर ऑफ ग्रेजुएशन में है, 23 में वो अटेम्प्ट देना चाहती है, तो वो दे सकती है क्या रिजल्ट के बिना? बिल्कुल आप दे सकते हो, यूपीएससी में क्लियरली मेंशन है। अगर आप एज कंप्लीट कर रहे हो अपने 21 ईयर्स की, और आप अगर फाइनल ईयर ऑफ ग्रेजुएशन में हो, तो आप दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं एग्जाम। आपका जो प्री का एग्जाम होता है, उस फॉर्म में आपको ज्यादा डिटेल्स कुछ फिल नहीं करना होता है, तो आप उसमें यही डाल दीजिए कि यू आर अपियरिंग, और प्री का आपका मई जून में हो जाएगा, उसके बाद सितंबर के अराउंड आपका जो आता है, तो आई थिंक उसमें आपका मार्कशीट या ऐसा कुछ डिग्री वगैरह मांगते हैं। तो उसमें आप, अगर आपका आ गया है मार्कशीट, तो आप अपलोड कर सकते हैं। अगर नहीं आया, तो उसमें भी आप अपियरिंग का डाल के और एक अंडरटेकिंग ले सकते हैं कि हम बाद में सबमिट कर देंगे। और इंटरव्यू से पहले तो देखिए आपकी मार्कशीट या डिग्री आ ही जानी चाहिए। अलीन खान पूछ रहे हैं, प्री क्लियर नहीं हुआ है कोई ट्रिक। मैं इस पे भी एक सेशन लेने वाली हूँ जो पर्टिकुलर ओनली प्रीलिम्स के लिए रहेगा, लेकिन फिर भी एक जो जनरल सजेशंस हैं उसमें यही है कि सबसे बहुत ज़्यादा मार्क्स दीजिए आप, 40 to 50 मार्क्स तो आप दे लीजिए, और उसके अंदर देखिए कि मैं मतलब कहाँ मेरे मार्क्स कम हो रहे हैं, क्यों मेरे मार्क्स नहीं आ पा रहे हैं। उसके अंदर देखिए कि आपके श्योर श्योर क्वेश्चन गलत हैं, 50-50 वाले ज्यादा गलत हैं, आपके कॉन्सेप्ट बेस्ड मतलब कैसे क्वेश्चन गलत हैं, जो कि बहुत इजी थे, बेसिक थे, एनसीईआरटी से थे, आपने जो पढ़ रखा है वहीं से गलत थे, तो यू आर लैगिंग इन रिविजन। रिविजन कीजिए और उसको अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए। और अगर कुछ एप्लीकेशन वाला पार्ट आप गलत कर रहे हैं, तो आप जब पढ़ रहे हैं तो उसे लिंक कीजिए विद करंट अफेयर्स, और ऐसे पेपर्स आएंगे तो आप कैसे उसे एप्लीकेट मतलब कैसे अप्लाई करेंगे। और वन मोर थिंग कि अवॉइड नेगेटिव मार्किंग, तो आप देख लीजिए आपका मतलब रेंज देखिए, आप इतने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते हैं तो आपके कितने सही निकलते हैं, कितने गलत निकलते हैं, उस अकॉर्डिंग आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कौन सा वाला करना है, कितने क्वेश्चन करने हैं, कितने नहीं करने हैं। अगेन निधि, करंट अफेयर्स के लिए कौन से रिसोर्सेस प्रेफर किए थे? तो मैंने तो हिंदू न्यूज़पेपर किया था, उसके बाद मैं मतलब वीकली ऐसे यूट्यूब पे देखती थी करंट अफेयर्स, देन मंथली मैगजीन से करती थी, और फ्री से पहले जो ईयरली मैगजीन आती है वो किया था मैंने। वो भी आप किसी भी इंस्टीट्यूट प्रेफर कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। और फिर मेंस से पहले भी एक इंस्टीट्यूट का मैंने, मेंस जो होता है कि उसका ईयरली मैगजीन जो है पूरा मेंस का, वो देखा था। तो ये मेरा करंट अफेयर्स का बेसिकली रहा था, पीएबी भी मैंने फॉलो किया था। आंसर राइटिंग, मेंस आंसर राइटिंग जो है उस पे मैं एक आपका सेपरेट सेशन लूंगी, तो डोंट वरी अबाउट दैट, वी विल डिस्कस इट देयर। तो एक क्वेश्चन है कि हाउ टू हैंडल ऐसे पेपर। तो मैंने जैसे आपको बताया था वही कि दो इसके अंदर होंगे ऐसे, आपको 3 आवर्स में करना होता है, तो 1.5 1.5 आवर आप दोनों ऐसे इसके लिए दीजिए। आप एक बार चारों टॉपिक्स में से फर्स्ट डिसाइड कीजिए कि आपको कौन सा करना है।
आप कैसे डिसाइड करेंगे इस चीज से कि आपको कितने एग्जाम्पल्स उससे रिलेटेड याद आ रहे, कितने डायमेंशन याद आ रही है और कितने एग्जाम्पल्स याद आ रहे हैं। तो आई थिंक दिस कैन बी वन फैक्टर टू हेल्प यू डिसाइड कि कौन सा ऐसे करना है कौन सा नहीं करना है। सेकेंड चीज, ऐसे स्टार्ट करने से पहले टेक आउट 10 to 15 मिनट्स, एक माइंड मैप्स और वो सब बना लीजिए कि मैं इंट्रो में मुझे ये लिखना है, देन मुझे बॉडी मेन बॉडी में यहाँ से ऐसे स्टार्ट करना है कि मेरी फर्स्ट डायमेंशन ये रहेगी, देन एग्जाम्पल ये, सेकेंड डायमेंशन ये, एग्जाम्पल ये, और ऐसे आपको कि 6-7 पेजेस में क्या करना है, उसके बाद आपको कौन से सोल्यूशन लिखने हैं और आपका कंक्लूजन जो लास्ट 1 पेज में होगा तो वो उसमें आपको क्या ऐड करना है। तो ये एक माइंड मैप टाइप हो जाता है जो कि आपको 10 to 15 मिनट्स में आप पहले कर लीजिए। आई थिंक 15 मिनट से ऊपर आपको नहीं जाना चाहिए, अदरवाइज आपको जो ऐसे कंप्लीट करने में थोड़ी दिक्कत आती है। तो ऐसे पेपर को आप ऐसे मैनेज कर सकते हैं। फिलोसफिकल का मैंने आपको बताया है, ये है, और आपके जो क्लासेस हो रहे हैं ऐसे के लिए वो आप एक बार वो फॉलो कर लीजिए। जस्ट अ मिनट। So, शिवम इज आस्किंग कि व्हाट आर द बेसिक डूज एंड डोंट्स वी शुड कीप इन माइंड एज अ बिगिनर। तो पहले मैं डोंट्स की बात कर लेती हूँ। डोंट्स में आपको फर्स्ट थिंग तो ये कि बहुत सारे सोर्सेज नहीं रखने हैं एक पेपर के लिए, मतलब एक सब्जेक्ट के लिए भी। आप एक बुक रखिए रखिए, ये आइडियल होना चाहिए आपका अच्छा, लेकिन अगर आप दो बुक्स रख रहे हैं तो वो भी इनफ है, उससे ऊपर नहीं जाना चाहिए आपको। तो बहुत सारे सोर्सेज नहीं करने कि इस टॉपर ने ये बताया था, उस टॉपर ने ये बताया था, आपके लिए आपके दो सोर्सेज से ऊपर तो होना ही नहीं चाहिए। और एक सोर्स में आप उसे कंबाइन कर सको फर्स्ट और सेकंड रीडिंग के बाद तो उससे बेस्ट तो कुछ है ही नहीं। सेकंड डोंट में ये है कि किसी भी सब्जेक्ट को बहुत ज्यादा वेटेज, बहुत ज्यादा फोकस नहीं देना है कि आप बाकी सब्जेक्ट्स के साथ कॉम्प्रोमाइज करें। थर्ड है कि आपका डेली का या वीकली जो है पूरा प्लान टाइम टेबल होना चाहिए कि मेरा वीक में लाइक 1 वीक में कि मुझे ये 3 यूनिट्स तो कंप्लीट करनी है, तो वो एट द एंड ऑफ द वीक आपको टिक करते जाओ कि हाँ ये कंप्लीट हो रहा है। ऐसा नहीं कि मैं बुक उठा गया पढ़ रहे हैं कि 1 महीने में कभी भी कुछ भी हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। आपको खुद ही एक तो एट द एंड ऑफ द डे आपको सेटिस्फाइड फील ही होगा कि मैंने कुछ किया है। सेकेंड, यू वोंट बी एबल टू ट्रैक योर प्रोग्रेस, ठीक, आपने कितने यूनिट किए हैं, आगे कितना करना है, टाइम कैसे निकालना है, तो ये चीज आपको करनी है। उसके बाद क्या नहीं करना है, और वही थोड़ा सोशल मीडिया को अवॉइड कीजिए। जहां भी आपका टाइम स्टोर है, आपको लग रहा है सोशल मीडिया से हो रहा है, आपको लग रहा है फ्रेंड्स के साथ हो रहा है, आपको फैमिली से, वहां भी आपको टाइम वेस्ट ऐसा लग रहा है फालतू का, जहाँ आप नहीं चाहते हो फिर भी हो रहा है, तो अवॉइड दैट। और अदर थिंग्स की दूसरों से खुद को कंपेयर मत करो, और कोई मोटिवेशन आप इस चीज को लेकर डाउन मत करो। लाइक जो फर्स्ट अटेम्प्ट दे रहे होते हैं तो उनको ये होता है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में किसी का नहीं होता है। आप अगर ORN या फिर ऐसे प्लेसेस में रह रहे हैं तो वहां पे आप देखेंगे कि किसी का फोर्थ अटेम्प्ट है, फिफ्थ अटेम्प्ट है, तो अपना मोरल डाउन नहीं होना चाहिए। हमें फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि किसी का फोर्थ अटेम्प्ट या फिफ्थ अटेम्प्ट है। जस्ट मेक श्योर कि उन्होंने जो मिस्टेक्स किए हैं यू डोंट रिपीट इट। और ऐसा कोई मिथ अपने माइंड में नहीं रखें कि फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं होता है, सेकंड में नहीं होता है। फर्स्ट अटेम्प्ट में भी होता है, कई सारे एग्जांपल्स हैं, टीना नाबी है, सृष्टि देशमुख है, मैं खुद हूँ आपके सामने। तो फर्स्ट अटेम्प्ट में भी होता है, सेकंड में भी बहुत सारे होते हैं सिलेक्शंस, तो कोई मिथ नहीं रखना है। थर्ड और फिफ्थ की ऐसा भी नहीं रखना है अपने आप को कि बिल्कुल आप आइसोलेटेड हो जाए, कि बिकॉज यू आर अ सोशल बींग, और हर किसी को, मतलब एक तो आपका स्ट्रेस मैनेजमेंट का जो रोल होता है वो फैमिली फ्रेंड्स और ये सब करते हैं, तो ऐसा भी आपको इंडल्ज नहीं हो जाना है पूरा पढ़ाई में। बाकी मुझे कुछ करना नहीं है, आपकी सोशल लाइफ में थोड़ा सा उसे भी मेंटेन रखो, और रेस्ट करना है, रिलैक्स रहना है, कोई टेंशन ज्यादा नहीं। अब डूज में क्या करना है, तो कुछ चीजें जो आपको करनी ही है, सिलेबस का प्रिंट आउट लीजिए, प्रीवियस ईयर पेपर्स की जो भी बुक आती है जिसमें आप
बाय दी सब्जेक्ट उसमें डिवाइडेड रहता है, तो ये सब चीजें जब भी आप कोई सब्जेक्ट स्टार्ट कर रहे हो उसके गो थ्रू इट्स सिलेबस, गो थ्रू द प्रीवियस ईयर पेपर्स एंड टेक आउट सम थीम्स की ओके इस पोर्शन से ज्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं, ये रिपीटेड है ऐसा कुछ. ओके सेकंड थिंग इज कि अपने रूम में आप मैप्स लगा सकते हैं. मैप्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ये आपको इनडायरेक्टली बहुत जगह हेल्प करते हैं, चाहे जियोग्राफी में करें, एनवायरमेंट, IR, बहुत सारी जगह करेंगे आपको. और मैप्स बनाना आपको सीख भी लेना चाहिए, इंडिया का और वर्ल्ड मैप दोनों. इंडियन मैप आपको 7 to 8 seconds में आप बना सकते हो, रफ, बहुत रफ मैप बनाना आपको. ऐसे ही वर्ल्ड मैप आप 30 seconds की प्रैक्टिस कर लीजिए. और डूज में ये है कि रिवीजन बहुत इम्पोर्टेंट है, तो रिवाइज रिवाइज एंड प्रैक्टिस भी इतनी ही इम्पोर्टेंट है, तो प्रैक्टिस के लिए आप मॉक्स दीजिए, चाहे इट इज एनी स्टेज ऑफ द एग्जाम, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू. मॉक्स बहुत इम्पोर्टेंट है. प्रीलिम्स के लिए अराउंड 40 मॉक टेस्ट लगा सकते हैं, मेंस के लिए आपको फुल लेंथ टेस्ट लिखने हैं तो मिनिमम 3 तो आपको फुल लेंथ लिखने ही है पर सब्जेक्ट, पर पेपर, जैसे GS1 का हो गया 3 पेपर्स हो गए फुल लेंथ. देन अगेन इंटरव्यू के लिए आपको मॉक्स देने ही है. आप कभी भी ओवर कॉन्फिडेंट मत होइए कि आपको ये करना ही, कि आप इतने अच्छे हैं ही बोलने में, या फिर आप आपका जो भी पर्सनैलिटी का है, जस्ट गो फॉर मॉक्स. तो 4 to 5 तो मिनिमम मॉक्स आई वुड सजेस्ट कि आपको देने चाहिए इंटरव्यू के लिए. दीज आर सम ऑफ द थिंग्स कि यू शुड डू. बुक लिस्ट मैंने शेयर कर दी है आपके साथ, आप जब भी ये सेशन ओवर हो तो आप वापस से इस सेशन में पीछे जाके आप देख सकते हैं एक बार. ओके दीपिका का क्वेश्चन है, सो इस ये दिस इज लास्ट क्वेश्चन आई बी टेकिंग मैम. प्रीलिम्स के लिए और मेंस के लिए मॉक टेस्ट कब से स्टार्ट करने चाहिए? तो फॉर प्रीलिम्स तो फर्स्ट थिंग, तो माय स्ट्रेटेजी वाज कि जब भी मेरी फर्स्ट रीडिंग कंप्लीट होती थी आई यूज टू गिव वन मॉक टेस्ट जो मैं MCQs वाला होता था, जस्ट टू असेस माय परफॉर्मेंस कि मैं कैसा कर रही हूँ, मुझे कितना याद है. तो एक तो वहां पे आप कर सकते हो कि आपने उस टाइम पे दे लिया. उसके बाद जब आपका ओवरऑल सिलेबस पूरा कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद आप प्री का MCQs वाले मॉक्स दे सकते हो. मैंने तो एग्जाम के जो प्री का एग्जाम था उसके 3 मंथ्स पहले देना स्टार्ट किया था, जो कि थे फुल लेंथ ही मैंने ज्यादा दिए थे. तो प्री से 3 महीने पहले आप स्टार्ट कर दें जिसके अंदर आप पूरे फुल लेंथ देने. अब मेंस आंसर राइटिंग की बात आती है तो आप एक एक दो दो क्वेश्चन भी लिख सकते हैं, जैसा स्टार्टिंग मैंने की थी कि डेली आंसर राइटिंग वाला ऐसा कुछ प्रोग्राम आई ज्वाइन. और उसके बाद डेली का एक क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन मैं लिखती थी. तो ये आई वुड रिकमेंड कि आप सिलेबस कंप्लीट होने के बाद ही लिखें. तो आप स्टार्टिंग में एक दो लिख सकते हैं, सेक्शनल टेस्ट लिख सकते हैं. और उसके बाद आपका जो प्री हो जाए तो प्री के बाद आप फुल एंड टेस्ट भी लिखना स्टार्ट कर सकते हैं. और उसमें आपकी सिंसियरिटी होनी चाहिए. 3 4 चीज़ें वही टाइम मैनेजमेंट के 3 आवर्स हैं, इसमें 20 क्वेश्चन कंप्लीट करना है तो उसमें आपको करना है. हैंड राइटिंग को लेजिबल रखिए, ब्यूटीफुल होना जरूरी नहीं है, लेजिबल होना ज्यादा जरूरी है कि वो पढ़ने में आ रहा है. और अपनी प्रेजेंटेशन अच्छी रखिए, स्ट्रक्चर मेंटेन रखिए. इंट्रो, बॉडी, कंक्लूजन इज मस्ट इन एवरी सब्जेक्ट, इन एवरी क्वेश्चन. यही कुछ चीजें हैं जो आपको आंसर राइटिंग में देखनी चाहिए. टेलीग्राम चैनल, हाँ मेरा टेलीग्राम चैनल है जो ये सुलोचना, UPSC सुलोचना IAS ऐसा करके कुछ टेलीग्राम चैनल है. तो वहाँ पे मेरी कुछ कॉपीज है, जो पहले की कॉपीज है, तो मैंने जो लिखा था आप वहाँ पे वो कॉपीज वगैरह देख सकते हैं. सेम ऐसा ही यूट्यूब चैनल है, पे टू लबसना. तो वहां पर कुछ मॉक इंटरव्यूज का है जिसमें मेरा मॉक इंटरव्यू डाला हुआ है और एक और कैंडिडेट का है. तो इन यहाँ पे अगर आपको कुछ हेल्पफुल लगता है तो आप यहाँ से देख सकते हैं. TVS सिर्फ पेपर, हाँ आपको देखने हैं बिल्कुल. ओके सो यहाँ पे आई थिंक हम अब सेशन एंड कर सकते हैं.
बाकी हम अभी आगे और भी सेशंस हैं जिसके अंदर मेंस आंसर राइटिंग पे ऑप्शनल पे सोशियोलॉजी का जैसा पेपर 1 है, पेपर 2 है, एंड इफ यू वांट लाइक आपका और भी कोई सजेशन हो कि हम किसी और चीज पे सेशन कर सकते हैं, जैसे पेपर 1 का कि प्रीवियस ईयर एनालिसिस हमने कर लिया है या लास्ट ईयर का पूरा पेपर हम सॉल्व कर सकते हैं, तो ऐसा कुछ भी आपका सजेशन है तो वो सारे सेशंस हम कर सकते हैं. तो डोंट वरी, आपकी जो भी क्वेरीज है वो सब वहां पे सॉल्व हो जाएगी. जस्ट वेट, हैव पेशेंस, एंड आपका अगर कुछ और भी चीजें हैं तो यू कैन पुट इन कमेंट सेक्शन की इस चीज पे तो सेशन होना ही चाहिए. तो आई विल ट्राई टू टेक अप ऑल दोज सेशंस. ओके, थैंक यू सो मच.